أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وصحبه ووصيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرذين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون صدق الله العلي العظيم صلوات سلسلے کی آخری مجلس ہے کل ظاہراً سیمینار ہے صرف مجلس نہیں ہوگی میں نے فطرت کے عنوان سے آپ کی خدمت میں جو اللہ نے دین بھیجا ہے وہ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے اللہ نے توحید کا عقیدہ ہمارے فطرت میں دیا ہے عدل ہماری فطرت میں پایا جاتا ہے ہادی کی ضرورت ہماری فطرت کا تقاضا ہے ہادی کا معصوم ہونا بھی فطرت کا تقاضا ہے بہت سے اور آداب ہیں گیشرے کا موضوع تھا میں نے اس میں چار مدارس میں پیش کیا یہاں تک کہ اخلاقیات آداب ہماری فطرت میں پائے جاتے ہیں میں نے دن کی کسی مجلس میں پیش کیا تھا آج نہیں شاید کل یا آج کہ فطرت میں ہمارے آداب پائے جاتے ہیں اخلاق اچھا اخلاق سچائی ہماری فطرت میں ہے امانت ہماری فطرت میں ہے چوری سے دوری ہماری فطرت میں ہے انسان فطری طور پہ صالح اور نیک ہے اللہ نے اپنی فطرت پہ خلق کیا کیسے ممکن ہے کہ اللہ فطرت میں برائیاں دے کے بھیجے تو اللہ نے ساری اچھی صفات فطرت میں دی تو یہ فطرت کے تقاضے ہیں بچہ پیدا ہوتا ہے فطرت اسلام پہ یہ والدین ہیں جو اسے یہودی یا نصرانی بنا دیتے ہیں تو یہ فطرت سب بچوں کے اندر اچھی فطرت ہوتی ہے تو آپ جتنے تربیت کریں گے فطرت میں بتاتے رہیں گے بھئی کمال انسان کی فطرت میں ہے پرفیکشن کی طرف انسان فطری طور پہ جانا چاہتا ہے جب آپ بچوں کو یہ بتائیں گے کہ دولت کمانا ہی کمال ہے تو بچہ دولت ہی کمائے گا جو اس کو آپ بتا دیں گے وہی وہ سمجھے گا فطرت وہی اسے وہ پرفیکشن سمجھے گا اس کے پیچھے تک چلتا رہے گا تو آپ کوشش یہ کریں کہ اچھی چیزیں بتائیں آج دن میں چند میں نے کہا تھا وعدہ کیا تھا کیونکہ بعض مجھے سسٹرز نے کہا کہ بھائی جو آپ نے دن میں مجلس پڑھی تھی اور تربیت اولاد کے عنوان سے والدین کے وہ انگلش میں تھی اس کے چند جملے سے پیش کروں گا تفصیل میں نہیں جا سکتا نہج البلاغہ میں مولانا فرماتے ہیں کہ تین حق ہیں حق الولد علی الوالد بیٹے کا باپ پہ یا اولاد کا ماں باپ پہ تین حق ہیں پہلا ان کو اچھا نام دے ایں یو حسنہ اسمہ دوسرا ایں یو حسنہ ادبہ اس کو باادب بنائے اخلاق اچھا ہونا چاہیے تیسرا ایں یو علمہ القرآن تیسرا اس کو قرآن پڑھنا سکھائیں یہ اولاد کے تین حقوق ہیں والدین اچھی پیرنٹنگ کے اندر بہت سی چیزیں ہیں اب میں اردو میں بتا رہا ہوں تاکہ پیرنٹس سن لیں تاکہ بچے نہ کمپلین کریں بھی ہمارے ماں باپ میں یہ چیزیں نہیں ہیں یہ تو اچھی اچھی چیزیں بتا کے گئے ہیں یہ ہمارے ماں باپ میں نہیں تو بچے محسوس نہ کریں کہ والدین میں کمی ہے بس یہ والدین ہی کو پتہ چلے کہ ان میں کیا کمی ہے تو اپنی اصلاح خود کر لیجیے گا والدین میں پہلی چیز ہے کہ بچوں سے اظہار کریں آپ ان سے محبت کرتے ہیں پیغمبر اسلام کہتے ہیں بچوں کو بتاؤ محبت کرتے
पैगंबर सलाम बारबार जनाब सैयद शहदा को आगोश में ले कहते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बा हुसैना, परवरदिगार मुझे हुसैन से मोहब्बत है। फअहिब्बा मन हब्बा हुसैना, तू भी उससे मोहब्बत कर जिस जो हुसैन से मोहब्बत है। तो पैगंबर सलाम मोहब्बत का इजहार करते हैं, बार बार कहते हैं। तो हम जो बाज़ात बाज़ माशरों में इजहार नहीं किया जाता, बाद में इजहार किया जाता है। आप कोशिश करें बच्चों को बताएं कि आपको अपने बच्चों से मोहब्बत है, बच्चे उसको उससे सीखेंगे। बहुत सी और चीज़ें हैं, बच्चों से हमेशा आई कॉन्टैक्ट जो है वो बनाएं। ये नहीं है कि आपने बस पढ़ते पढ़ते सुना, अखबार पढ़ते पढ़ते, आजकल तो गैजेट्स पढ़ते पढ़ते, मोबाइल फ़ोन को देखते देखते सुना, मैं इम्तिहान में पास हो गया बाबा अच्छा ठीक है खुद, नहीं आप फौरन देखें उसकी तरफ, आई कॉन्टैक्ट जो है वो बनाएं। बच्चों को देखना, मोहब्बत से बच्चों को देखना भी इबादत है, बच्चों को प्यार करना भी इबादत है, बच्चों को पालना भी इबादत है। तो बहुत से लोग इस इबादत में हिस्सा लेते हैं, बहुत से इबादत वो कहते हैं दूसरों को सवाब मिले मैं इसमें क्या हिस्सा लूँगा, बीवियाँ सवाब में शरीक ना, बस इन्हें बीवी ही सवाब कमाए सारा, बाप जो है वो कमा सवाब से महरूम रहे। कोशिश करें कि नहीं आप भी थोड़ा बहुत सवाब हासिल कर लें। तो जितना हो सके हिस्सा लें औलाद की तरबियत के अंदर, वालदैन का भी यानी माँ और बाप दोनों का हिस्सा होना चाहिए। तवज्जो तो है मेरे साथ, ज़्यादा बुरी तो नहीं लग रही बातें। अदान ग्राम में बहुत सी चीज़ों में हिस्सा लेना बहुत ज़रूरी है। औलाद की तरबियत के अंदर बाप का भी उतना ही हिस्सा होना चाहिए जितना माँ का हिस्सा है। बात का मुश्किल हो जाता है, लेकिन फिर भी कोशिश ये करें कि बच्चे ये महरूमियत का एहसास ना करें कि हमारे पास जो है वो एक महरूमियत है। बच्चे को मोहब्बत दें। मोहब्बत जो है अजीब गरीब शय है। मैंने आज जुमला कहा था कि हकीम मरहूम ये हमारे बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं इब्ने सीना, कि उनसे कहा भाई बताइए एक इलाज जो हर बीमारी पे काम आए, तो उन्होंने कहा मोहब्बत हर बीमारी का इलाज है। तो कहा कि अगर मोहब्बत काम ना आ रही हो, हम मोहब्बत दिखा रहे हैं, तो कहा डोज बढ़ा दें उसकी, तो खुद ब खुद वो काम करने लगेगी। मोहब्बत ही की डोज बढ़ा दें। हर इंसान जो है मोहब्बत का जानवर, इंसान मोहब्बत का भूखा होता है। तो जितना हो सके प्यार मोहब्बत से पेश आएँ, अखलाक से पेश आएँ। हमारे अखलाक हमारे किरदार के अंदर जो है वो ज़ाहिर होना चाहिए। तो मज़हबी लोग बाज़त अखलाक से पेश नहीं आते हैं, लोग समझते हैं कि अगर ज़्यादा मज़हबी हो जाए तो फिर बिल्कुल ही अखलाक से आ रही है नहीं। हमारे एक दोस्त को मैं कहा करते थे, इसे पूछा भाई इनको क्या हो गया, ये आजकल बहुत ज़्यादा तल्ख चल रहा है, कहेंगे आजकल इनको तकवा हुआ हुआ है। पता नहीं तवज्जो है या नहीं। ऐसा ना हो कि लोग समझें कि ज़्यादा मुत्तकी हो जाए, कोई ज़्यादा कोई इंसान मज़हबी हो जाता है तो बिल्कुल तल्ख, बिल्कुल अबूसन कम तरीरा, ऐसा कि बे इंतहा तल्ख हो, बहुत सख्त मिजाज हो, ना खबरदार कभी ऐसा ना हो। लोग कहेंगे मज़हबी हो गया इसका अखलाक अच्छा हो गया, पहले से बेहतर हो गया। ये ना हो कि बिल्कुल तल्ख हो जाए इंसान, ना इंसान जितना ज़्यादा अखलाक उसका बेहतर होगा, लोग समझेंगे कि हाँ वाकई मज़हबी है। भैया आपका अकीदा तो आपके साथ है, इबादत तो आपके साथ है, कितनी नमाजें पढ़ रहे हैं, लोगों को क्या पता कितनी इबादत कर रहे हैं, ये आपके साथ है। जो चीज़ लोगों से मरबूत है वो आपका अखलाक है, अखलाक अच्छा रखें हमेशा। तो मैं साफ फरमाते हैं रोज़े क़यामत सबसे जो वज़नी चीज़ इंसान के नामा अमाल में रखी जाएगी वो उसका अखलाक हो। तो अखलाक भी अपना बेहतर बनाने की कोशिश कीजिए। हमारे यहाँ हमेशा बता दिया जाता है कि जैसे दरख्त की जड़ें हैं और शाखें, जड़ें जो हैं वो उसूल दीन हैं और शाखें फ़ुरू दीन हैं। उसूल दीन 5 हैं, फ़ुरू दीन 10। भाई दरख्त पे फल भी तो होता है, फल भी तो बताइए, सिर्फ जड़ें और शाखें बता दी हैं। जड़ें उसूल दीन हैं और शाखें फ़ुरू दीन हैं, फल क्या है, फल अखलाक है। पता नहीं तवज्जो है या नहीं। अब तो बिल्कुल ही कोई दाद नहीं मिल रही आज तो। आज सुबह जो है वो बहुत ज़्यादा मैंने ज़बरदस्ती दाद ले ली है, शायद अब लोगों के लिए मुश्किल हो जाएगा, लेकिन मैं भी आगे नहीं बढ़ूँगा, आप लोगों को आता देखे जाऊँगा, थोड़ा बहुत हाँ हूँ करते रहें। तो इंसान का दरख्त पे कोई जड़ें अपने पास नहीं रखता, कोई शाखें नहीं रखता, फल हर आदमी घर लेके जाता है। आपके भाई जड़ें आपके पास रहें, शाखें आपके पास, फल सबको आपके आपके फल का फ़ायदा होगा, वो है आपका अखलाक। अच्छे अखलाक से पेश आइए। जो आदमी आपके अखलाक को देखे वो तारीफ़ करे, अखलाक से लोग मुतासर होते हैं। मैं एक मरतबा किसी हमारे दोस्त ने दावत दी, मौलाना मेरी दुकान मैंने नहीं ली, आप आइए दुकान। मैंने कहा यार मैं अमामे बाकबा में हूँ, अब वो उनकी सिटी में थी यानी शहर में दुकान थी। मैंने कहा ऐसा ना हो कि कोई अमामे बाकबा की तोहिन करे। कहने लगे नहीं नहीं कोई ऐसा मसला नहीं, हमारा वो मोहल्ला ठीक है, आप साथ चलें। तो अब मैं जब जाने लगा तो मैंने अमामा उतार के रख दिया, बस टोपी रखी और अबा उतार दी थी, अब बकबा पहन रखी। तो कहने लगे कि नहीं मैं चाहता हूँ आप दुआ पढ़ दें। मैं चला गया, जा रहा था तो एक बूढ़ी खातून हाथ में अंग्रेज खातून हाथ में हंसा लिया अपने, दौड़ते हुए बेचारी उनके महसूस हो रहे थे घुटने में तकलीफ है, ये ऑपरेशन हुआ हुआ आई। हेलो डू यू प्रीच फॉर अल्लाह। अब मुझे फौरन वो अल्लाह समझ में नहीं आया, मैंने कहा पता नहीं क्या कह रही, तो अल्लाह कह रही, मैंने कहा सॉरी। कहने कहा डू यू प्रीच फॉर अल्लाह, मैंने कहा यू मीन अल्लाह। कहेंगे यस, मैंने कहा यस आई डू प्रीच फॉर अल्लाह, मैं हाँ अल्लाह की तबलीग करता हूँ। कहने कह रहा शेक हैंड्स अमूमन मैं अबा में हाथ रख के मिला सकते हैं, ग्लव्स हों कुछ हों। और मैंने कहा कि मैं माजा चाहता हूँ। कहेंगे नहीं आई ओनली वॉन्टेड टू शेक हैंड्स बिकॉज आई वॉज इन हॉस्पिटल रिसेंटली, मैं अस्पताल में थी, मेरे घुटने का ऑपरेशन था। तो एक खातून आती थी, उसने अब उसे हिजाब कहना नहीं आ रहा था, कहने की वो पहनती थी, तो कहने की उसके सर पे कुछ था, वो आती थी
और वो उसका बाप अस्पताल में था तो उसके लिए खाना लेके आती, फल लेके आती, तो मुझे भी फल काट के देती। तो मैंने कहा क्यों इस तरह से मेरे साथ अखलाक से पेश आती हो? कहा जो हमारे मौलाना है, मुबल्लिग है, उन्होंने बताया है कि जो भी आपका हमसाया हो, चाहे अस्पताल में हो, घर में हो, उसके काम आना चाहिए। तो मैंने वहीं से फैसला किया कि जिस दिन मैं किसी आलिम दीन से मिलूंगी मुसलमानों के, उसे हाँ ज़रूर मिलाऊंगी कि आपने तरबियत अच्छी की। अब वो मुबल्लिग मैं नहीं था, तबलीग किसी ने की है, लेकिन उसका असर वो मुझे दिखाना चाह रही थी। अजान गिरामी, अच्छा अखलाक हमारे इस्लामी ममालिक के अंदर मुबल्लिग आलिम दीन होता है। इस मुल्क के अंदर आप में से हर इंसान मुबल्लिग, आप सब तबलीग कर रहे हैं, अपने अखलाक से तबलीग कीजिए। तवज्जो तो है, अजान गिरामी अपने अखलाक से तबलीग कीजिए। बहुत बड़े आलिम दीन अहले सुन्नत के, वो कहते हैं मैं अपने घर से बैठता बस में हर रोज़, लंदन में बस के सामने, बस स्टॉप के सामने मस्जिद थी, वहीं पर उतरता, बस में बैठ जाता। तो कहने लगे कि भाई एक दिन, दो साल हो गए थे, कहने लगे अक्सर वही टाइम वही होता था, तो वही बस ड्राइवर होता था आम तौर से, तो वो देखता भाई इसने पहना हुआ है अमामा बकवा, या अमामा बकवा नहीं, वो अहले सुन्नत थे, उन्होंने टोपी पहन रखी है, तो जानते थे भाई ये आलिम दीन है, कोई मुबल्लिग है, कोई प्रीचर है, तो हर रोज़ ये मस्जिद के सामने उतरता है, ये कोई मुबल्लिग होगा, प्रीस्ट होगा। तो एक दिन ये कहने लगे मैंने टिकट ली, और टिकट जब मैंने ख़रीदी बस की टिकट, तो कहने लगे कि उसने मुझे चेंज वापस किया, तो मैंने देखा कि इसमें 20 पेंस ज़्यादा है, एक पाउंड होता है बरतानिया में, उसमें 100 पेंस होते हैं, 100 पेंस। तो कहने लगे 20p का उसने सिक्का इजाफी दे दिया। तो कहने लगे मैं आके बैठा, मैंने देखा कि भाई कॉइन्स ज़्यादा है, तो फिर मैंने कहा मैं वापस कर दूंगा। फिर मैंने सोचा कि भाई क्या वापस करूँ, 20 पेंस ही तो हैं, कौन सा कोई इतना बड़ा है। फिर कहने लगे नहीं 20 पेंस क्या हुआ, मुझे वापस करने चाहिए, तवज्जो है। कहेंगे फिर सोचने लगा कि नहीं 20, इतना मैं टैक्स देता हूँ, अगर 20 पेंस वापस भी आ गए तो कौन सी बड़ी बात है। फिर कहने लगे नहीं 20 पेंस हैं, वापस करने चाहिए, टैक्स में से आते हैं। फिर कहने लगे मैं पूरा रास्ता झगड़ता रहा, अपने आप से लड़ता रहा, वापस करूँ ना करूँ। फिर जैसे ही बस रुकी तो मैं दौड़ता हुआ गया, मैंने बस ड्राइवर से कहा कि भाई मैं ये उतरना चाहता हूँ, कि तुमने गलती से 20 पेंस मुझे ज़्यादा दे दिए थे। कह लेंगे गलती से नहीं दिए थे, जानबूझ के दिए थे। कह लेंगे जानबूझ के क्यों दिए थे? कह लेंगे आप ये मस्जिद पर उतरते हैं ना हमेशा? कह लेंगे हाँ। कह लेंगे मैं अपॉइंटमेंट बनाना चाहता था, मैं बहुत मुतासर हूँ इस्लाम से, अपॉइंटमेंट इस्लाम सीखना चाहता था, तो मैं देखना चाहता था आप इस लायक हैं, आपसे सीखूं या ना सीखूं। तो मैंने आपको 20 पेंस एक्स्ट्रा देने के बाद जानना चाहा कि वाकई अगर इस्लाम इतना ही अहल है कि इस्लाम को अपनाया जाए तो उसका मुबल्लिग 20 पेंस तक की खयानत नहीं करेगा। मुझे अपॉइंटमेंट दे दी, कहेंगे मैंने अपॉइंटमेंट दी, उतरा और कहेंगे मैं बहुत रोया कि परवरदिगार अभी मैं 20 पेंस पर दीन बेचने वाला था, पता नहीं तवज्जो है या नहीं है, 20 पेंस पे दीन बेचने वाला था। भाई 20 पेंस पे कभी सौदा ना कीजिएगा, मैं तो कहता हूँ 20 मिलियन पे भी सौदा ना कीजिएगा, दीन का कभी सौदा ना करें। अपने बच्चों को तरबियत करें कि हम अपने दीन को ऐसे पेश करें कि जो देखे वो कहकर ये मुसलमान है, मैं भी मुसलमान होता हूँ। अजान गिरामी अपने अखलाक से मुतासर करें लोगों को, जहाँ जाएँ मुस्करा के बात करें। मैंने पहले भी कहा था मुस्कराना जो है ना वो बेइंतहा असरअंदाज होता है, अखलाक आपका, आदाब, छोटी छोटी बात पर प्लीज़ कह के बात करना, थैंक यू कह के बात करना, इबादत से बहुत गौरों में होती है। हमारे यहाँ तो माशाल्लाह जो मजहबी लोग हो जाते हैं वो उनमें बिल्कुल ही मफकूद होने लगती हैं। नहीं, बिल्कुल कोशिश करें कि इंसान अखलाक से पेश, प्लीज़ थैंक यू, इनसे कुछ नहीं होता, सवाब भी मिलता है। पता नहीं हैं आप लोग या नहीं हैं, हैं ना इंशाल्लाह। तो अज़ान गिरामी जितना हो सके अखलाक अपनाइए, अपना अखलाक जितना अच्छा होगा आपका उतना ही आपको सवाब भी मिलेगा, इस्लाम की नुमाइंदगी भी अच्छी करेंगे। अज़ान गिरामी लोग इतनी तवक्कुआत लगा लेते हैं, ये मुसलमान है, ये आलिम दीन है, ये तो कितनी तवक्कुआत लगा लेते हैं, यहाँ तक कि उनकी तवक्कुआत उम्मीदें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। जितना हो सके अखलाक से पेश आए। मैं आज इमाम रज़ा से मुतालिक पेश करना चाहता हूँ, दिन की बहुत सी चीज़ें थी लेकिन मैं इंशाअल्लाह पेश करूँगा। इमाम अली इब्ने मूसा रज़ा, आज रोज़े शहादत गुजर गया है, मगरिब के बाद का वक्त है, लेकिन उन्होंने वादा किया था पेश करेंगे अब कल, ज़ाहरन पहली रबीउल अव्वल हो गई, बहरहाल यूरोप अमेरिका में तो हो गई, यहाँ का मुझे पता नहीं। तो अब अज़ीज़ाने गिरामी मैं पेश करना चाह रहा हूँ, सुनेंगे इमाम रज़ा से मुतालिक। जिस कदर हो सके मजालिस पे गौर कीजिएगा, सिलसिले की आखिरी मजलिस है, कल तो सेमिनार है, उसमें भी अगर हो सके तो इंशाल्लाह तशरीफ लाइएगा। आप हज़रात ने दरख्वास्त की, मैं इंशाल्लाह पेश करूँगा मतालिब को। तो अब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, जिनका सबसे बड़ा लकब है रज़ा, गौर से सुन रहे हैं सब लोग। अल्लाह सुबहान व तआला उसने 14 को भेजा है, उन 14 को अपनी सिफात का मजहर बना के भेजा है। जिन्हें भेजा है पता चले लोगों को कि ये अल्लाह की तरफ से आए हैं, कुछ ऐसी सिफात उनमें होनी चाहिए पता चले ये अल्लाह के नुमाइंदे, कोई ना कोई तो ऐसी सिफत होनी चाहिए ना हर में, हर इमाम में, हर मासूम में, कि पता चले ये उसके नुमाइंदे। तो वो महमूद है, उसने मोहम्मद को भेजा। ये मेरी अपनी मेहनत है, मेरी अपनी काविश है, मैं पेश कर रहा हूँ। अल्लाह महमूद है, उसने मोहम्मद को भेजा। वो कहता है कि मैं आला हूँ, मैंने अली को भेजा। मैं फातिर समावाते व अर्ज़ हूँ, मैंने फातिमा को भेजा। मैं मोहसिन हूँ, मैंने हसन को भेजा। मैं कदीम उल एहसान हूँ, मैंने हुसैन को भेजा।
मैं माबूद व मस्जूद हूँ, मैंने आबिद व सज्जाद को भेजा, मैं अलीम व खबीर हूँ, मैंने बाकर उल उलूम को भेजा, मैं अस्दकुल कायलीन हूँ, मैंने जाफर सादिक को भेजा, गैज़ व गज़ब पे मुझे काबू था, मैंने मूसा काज़िम को भेजा, मरज़ात का मरकज मेरी ज़ात थी, मैंने अली इब्ने मूसा रज़ा को भेजा, मैं तकवा अता करता हूँ, मैंने मोहम्मद तकी को भेजा, नकावतें पाकिजगियाँ मेरे लिए थी, मैंने अली नकी को भेजा, हैबत मेरी थी, मैंने हसन अस्करी को भेजा, मैं गैब मुतलक हूँ, मैंने महदी मुंतजर को भेजा। ये जितने भी आप आइम्मा सलाम की सिफात को देखेंगे आपको यकीन हो जाएगा कि इनको अल्लाह सुबहाना वाला ने भेजा है। इन 14 से अफजल कोई नहीं है, इनको अल्लाह सुबहाना वाला ने भेजा, जब भेजा उसने है तो वो ऐसा ऐसी सिफात ऐसे कमालात दे के भेजेगा। मामून जब हुकूमत में आया जो कातिल इमाम रज़ा, उसने सवाल किया अपने वजीर से फजल इब्न रबी से कि बताओ मेरी हुकूमत को किस किस से खतरा हो सकता है। आपने देखा ना कि जब तक हुक्मरान हुकूमत में नहीं आते तो कोशिश करते रहते हैं हुकूमत में आ जाऊं, जब आ जाते हैं तो कहते हैं कि इसको कितना तूल दे सकता हूं उतना तूल दे दूं। तो हुकूमतें जितनी लंबी होती चली जाएं, अब वो हुकूमत में आ गया और हुकूमत जो है वो अजीब गरीब एक चीज़ है कि अल्लाह ना ही मिले तो उसको अच्छा है जो अहल वसूनी को मिले, क्योंकि अगर ना अहल को मिल जाए तो वो नुकसान ज़्यादा पहुँचाएगा, कभी फ़ायदा नहीं पहुँचाएगा। तो अब मामून को जैसी हुकूमत मिली उसने कहा भाई अपने वजीर से फजल इब्ने रबी से पूछा बताओ मुझे किस किस से मेरी हुकूमत को ख़तरा हो सकता है। उसने कहा तीन लोगों से, एक तो तेरा भाई अमीन, कहने के वो तो बहुत बेवकूफ़ है उसे मैं कत्ल कर दूंगा। भाई को देखिए हुकूमत कैसी होती है, भाई भाई को मार देता है, बेटा बाप को मार देता है। मुगलों ने भी ऐसा किया, अब्बासियों ने किया, किस किस ने बाप को मारा हुकूमत की खातिर। तो कहा कि ठीक है और कौन, कहा कि उसका वजीर, का वो भी मेरे जहन में था। ये तुमने कहा तीन लोगों से खतरा, तीसरा कौन है, कहा अली इब्ने मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम, मैं अलैहिस्सलाम कह रहा हूँ। तो कहा वो कहाँ रहते हैं, कहा मदीने में रहते हैं, कहा उनसे क्यों खतरा है, कहा ये जो तुम हुकूमत पे बैठे हो ये तुम्हारी नहीं है, ये उनका हक है, तुम्हारे अबाओ अजदाद ने कब्जा कर रखा। कहा कि अच्छा तो कैसे हैं देखने में, कहा जो एक मरतबा उन्हें देखता है वो उन्हीं का हो जाता है, बहुत वजी हैं, पुरहैबत जलाल, उनका रौनक चेहरे पे बहुत ज़्यादा नूर है, जो एक मरतबा देखता उनका हो जाता है। कहा इल्म कैसा है, कहा आज तक किसी ने उनसे ये नहीं सुना कि मैं नहीं जानता। ये तवज्जो है या नहीं है, थोड़ा हाँ हूँ करते रहिएगा ताकि मुझे पता चले आप लोग सुन रहे हैं। अजाने की रामी अब एक मरतबा कहा कि इल्म कैसा, कहा आज तक किसी ने नहीं सुना कि मैं नहीं जानता। इल्म उनका ऐसा है कि हर इंसान यही सुनता है, हर जो सवाल कर ले जिस जबान में सवाल करे। कहा और ख़ानदान, का रसूल खुदा की नस्ल से है। कहा फिर इसका मतलब है उन्हें मदीने में नहीं रहना चाहिए, उन्हें किसी तरह से खुरासान ले आओ ताकि हम अपने नजारत में रखें और अपना वली अहद बना लें, वली अहद समझते हैं ना, क्राउन प्रिंस बना लें ताकि वो कभी भी हमारे खिलाफ कुछ ना कहें। तो अब जाने की रामी इमाम रज़ा सलाम को मामून ने लश्कर भेजा, कहा जाओ जाके उनको मदीने से ले आओ। जब लोग लेने के लिए आए तो इमाम रज़ा सलाम ने अपनी बहन भाइयों को बताया जमा करने के बाद कि अब मैं मदीने वापस नहीं आऊँगा, जैसे अमीर उल उमरीन जब गए थे तो वापस नहीं आए जनाब सैयद शहदा, मैं भी वापस नहीं आऊँगा, खुरासान ही में मेरा रोज़ा बनेगा। बहन भाई बहुत रोई, मामले का बहरहाल परेशानी की बात नहीं है, अभी मैं 2-3 साल वहाँ रहूँगा और ईरान के अंदर अगर तशय्यो फैलेगा तो मेरी वजह से फैलेगा। आज अगर ईरान में शिया हैं तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का सदका, सुन रहे हैं ना लोग। एक मरतबा इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को उसने कहा कि अम्मारी में छुपा के लेके आना, महमिल में लेके आना, जैसे ख़वातीन को लाया जाता था, कहा छुपा के। तो लोगों ने पूछा छुपा के क्यों लेके आए, महमिल में क्यों लेके आए, अम्मारी में क्यों। कहा तुम्हें तो कहा है जो एक मरतबा देखता है वो उन्हीं का हो जाता, उन्हें कोई देखने ना पाए, कैसा ना हो कि जिन्होंने नहीं देखा वो भी उनके हो जाए, और जो देखने वाले हैं मानने वाले हैं कहीं उनको एक मरतबा देखें उनका ईमान और ज़्यादा हो जाए। तो उन्हें छुपा के लेके आओ, कोई उनसे सवाल ना कर सके, कोई बात ना कर सके, लेके इमाम अलैहिस्सलाम को चले। अब आपको पता है कि ईरान के अंदर बेइंतहा नेशनलिज़म होता है, बेइंतहा अभी तक है, तो एक नेशनलिज़म है उनके अंदर, एक नस्ली तासुब है। सारे ईरानी जमा हो गए देखने के लिए 8वें इमाम को, कहा भाई हमारा शाही ख़ानदान सबसे हमारा बड़ा ख़ानदान, उनके हमारे ख़ानदान की एक बीबी है नाम शहरबानो था, अरबों का जो बेहतरीन ख़ानदान है वो बनी हाशिम है, बनी हाशिम में बहा के गई हैं जनाब शहरबानो किसी हुसैन से, ये जो आ रहे हैं ये अरबों और ईरानियों की बेहतरीन नस्ल से हैं। अब सब लोग सिर्फ देखना चाहते थे, जहाँ से इमाम गुजरते अगर कोई देख लेता तो इमाम को देख के गिरिया करने लगता। इमाम अलैहिस्सलाम जहाँ पे भी रुख रौनक, जहाँ नमाज के लिए उतरते सब लोग अफराद गर्विदा होते जाते। वो जो मामून के लोग लेने गए थे इमाम की इबादत को देख के शिया हो गए थे,
उनमें से अक्सर जो साथ सिर्फ चल रहे थे वो इमाम की इबादत को देखते, कहा इनका हैबत जलाल, इनकी इबादत दिन रात इबादत इस तरह से इबादत करते हैं, इनकी शख्सियत ऐज़ाने गिरामी, हमारे बड़े बड़े उलमा को अगर आप देखें लोग उनकी शख्सियत से मुतासर होते हैं, और अगर इमाम मासूम तशरीफ़ ले आए अब सोचिए उनकी शख्सियत कैसी होगी। तो अब मामू ने जितने लोगों को भेजा वो सब के सब इमाम के मुतअक़िद हो गए, इमाम पर ईमान लेके आ रहे थे, लेकिन सब तकय्ये में थे, अपना ईमान छुपा रखा था, कोई इजहार नहीं करता था, मामून को पता चल गया तो हमें कत्ल करवा देगा, तो अब सब खामोश थे। इमाम चले, एक मरतबा निशापुर के मकाम पे पहुंचे, हदीसे सिलसिला तो ज़हब सुन रखी होगी सब लोगों ने, सब बोलिए या हाँ या ना, सुनाऊं या ना सुनाऊं, सुना दूं, चले सुन लीजिए जल्दी से, बहुत तेज़ी से पेश करूँगा। निशापुर में 16,000 मुहद्दिसीन, 16,000 मुहद्दिसीन एक्सपर्ट्स ऑफ हदीस मौजूद थे, ज़्यादातर अहले सुन्नत थे, ज्यादातर सुन्नी थे, शिया नहीं थे, सिर्फ एक हदीस का, भाई ये इमाम है, जैसे भी हो इमाम तो है, इनसे एक हदीस सुनेंगे रसूल खुदा की, मुहद्दिसीन जमा हो गए, सारे मुहद्दिसीन जमा, और एक मरतबा बड़े बड़े मुहद्दिसीन इमाम की ऊँटनी की मिहार को पकड़ के चल रहे थे, जैसे इमाम निशापुर के खास मकाम पर पहुंचे जहां पर कदम गाह है आज, इमाम पहुंचे तो सारे मुहद्दिसीन ने कहा फरजंद रसूल एक हदीस अपने जद रसूल खुदा से बयान फरमा। इमाम ने अम्माली का पर्दा खोला, रुख नौरक बाहर निकाला, जैसे चेहरा बाहर देखा इमाम अलैहिस्सलाम का तो सारे मुहद्दिसीन रोने लगे, कहा हमने अपनी ज़िंदगी में इतना पुरनूर चेहरा नहीं देखा। इमाम अलैहिस्सलाम ने कहा मैं अपने बाबा मूसा कादिम से बयान करता, मेरे बाबा मेरे दादा जाफर सादिक से बयान करते, मेरे दादा अपने वालिद मोहम्मद बाकिर से बयान करते, पता नहीं तवज्जो है या नहीं, वो अपने वालिद ज़ैनुल आबिदीन से बयान करते हैं, वो अपने वालिद सैयद इमाम हुसैन से बयान करते हैं, सैयद शहदा से बयान करते हैं, वो अपने वालिद अली बिन अबी तालिब से, वो रसूल खुदा से कि जिब्राइल ने कहा कि अल्लाह सुबहाना व तआला कहता, यानी हदीसे कुदसी है। इमाम अहमद बिन हम्बल अपनी किताब मुसनद अहमद बिन हम्बल में कहते हैं कि अगर इस हदीस की सिलसिला सनद को किसी मजनून पर पढ़ा जाए तो उसे इफाका हो जाएगा, किसी बीमार पर पढ़ा जाए तो उसे शफा मिल जाएगी। पूछा क्यों, कि ये वाहिद हदीस है जिसके सिलसिला सनद में सारे मासूम हैं, इसीलिए इस हदीस को शिया सुन्नी किताबों में हदीसे सिलसिलातु ज़हब कहा जाता है। ज़हब कहते हैं सोने को, चेन ऑफ नरेशन, गोल्डन चेन ऑफ नरेशन, यानी जो पूरी हदीस सिलसिला सनद के हिसाब से सोने की है। इमाम ने हदीस के बयान की, अब सब सुन रहे हैं, इमाम बोल रहे थे 16,000 कलम चल रहे थे, 16,000 कलम एक मरतबा कागज पे आए चलने लगे। इमाम ने फरमाया क्या कि मैं ये सारी सिलसिला सनद को कहा कि अल्लाह सुबहाना व तआला फरमाता है कलिमा तो ला इलाहा इल्लल्लाह हिस्नी फमन दखला हिस्नी अमिना मिन अज़ाबी, कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मेरा किला है, मेरा इज माई कैसल, दिस वर्ड ला इलाहा इल्लल्लाह देयर इज नो गॉड बट अल्लाह इज माई कैसल, ये मेरा किला, फमन दखला हिस्नी अमिना मिन अज़ाबी, जो भी मेरे किले में दाखिल हो गया वो मेरे अज़ाब से बच गया, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह का वो मेरे अजाब से बच गया। इमाम ने ये कहा और अम्मारी का पर्दा गिरा दिया, आवाज दी मेरी ऊँटनी को चला दो। अब सब लिख रहे थे, जब सब ने लिख लिया एक मरतबा कलम रोके, का क्या मतलब, सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह का जन्नत में चले जाएंगे, जब सबको लम्हा फिक्रिया दिया, कुछ फूड फॉर थॉट दिया, जब सब सोचने पर मजबूर हुए सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह से, अरे ये इमाम खुद फरमा रहे हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहोगे अल्लाह के अजाब से बच गए। इमाम ने कहा रुक जाओ, एक मरतबा दोबारा अम्मारी का पर्दा हटाया, इमाम ने कहा बे शुरू तहा, इस ला इलाहा इल्लल्लाह की कुछ शरायत हैं, कुछ कंडीशंस हैं, व अना मिन शुरूतिहा, ला इलाहा इल्लल्लाह की शरायत में से एक शर्त, मैं अली इब्ने मूसा रज़ा हूं, मैं खुद उसकी शरायत में, ला इलाहा इल्लल्लाह की शरायत में हूं, नहीं है मजमा घबराया बैठा है। ऐज़ाने गिरामी इमाम फरमाते हैं मैं ला इलाहा इल्लल्लाह तौहीद कलमा तौहीद की शरा कंडीशंस में से हूँ, शरायत में से हूँ। अब ये सारे शिया सुन्नी उलमा ने अपनी किताबों में हदीस लिखी है इमाम मासूम से, ऐज़ाने गिरामी जो तौहीद की शरायत में हो, यानी जो इन्हें ना माने उसकी तौहीद भी कबूल नहीं है, पता नहीं है या नहीं है। अब इमाम पहुंचे, जैसे ही पहुंचे मशहद तो फौरन खुरासान में इस्तकबाल होने लगा। मामून ने फौरन कहा कि फरजंदे रसूल आप मेरे वली अहद बन जाइए। इमाम ने कहा अभी तो पहला दिन है, मैं वली अहद नहीं बनना चाहता। कहा नहीं आपको वली अहद बनना पड़ेगा, क्राउन प्रिंस बनना पड़ेगा। इमाम ने कहा अगर जबरदस्ती है तो दो चाहे लिख दे, और अगर मुझसे पूछना चाहता है तो मैं राजी नहीं हूं, मैं कोई कंडीशन कबूल नहीं करता। कहा नहीं आपको वली अहद बनना होगा। इमाम ने कहा फिर तेरी मर्जी है, अगर तू लिखना चाहता लिख दे, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। भाई अभी इमाम रास्ते में बता क्या है, मैं तौहीद की शरायत में हूं, इसकी वली अहदी की हैसियत क्या, मैं तो अल्लाह सुबहाना व तआला की जो तौहीद है मैं तो उसकी शरायत में हूँ, ये आदमी अपने मुझे वलीहद बना के अपनी इंडोर्समेंट ले रहा है, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। भाई ये जब सारे खलीफा बन जाते थे, खलीफा बनने के बाद सबसे बैत ले ली तो फिर खामोश होकर बैठ जाओ कि तुम्हें खिलाफत भी मिल गई है, लेकिन वो खुद भी जानते थे जब तक इमाम मासूम तायद ना करे खिलाफत किसी काम की नहीं,
और आइम्मा तायद करते नहीं थे। परेशानी किस बात की? इसका मतलब है कि जब तक ये तायद ना करें, इन सब का मुसलसल आइम्मा से बैत मांगना इस बात की अलामत है। खुद भी जानते थे ये खिलाफत कुछ नहीं है, हक इन्हीं के पास है। वो खुद भी जानते थे कि इन्हीं के पास हक है। अब जाने की रामी, एक मरतबा मामून ने वली अहदी का मामला छेड़ा और उसके बाद इमाम के नाम के साथ वली अहद लिखने लगा, कहा इमाम के नाम से सिक्का जारी कर दिया जाए। सिक्का सोने चांदी के सिक्के राइज हो गए, दिरहम और दिनार, सुनेंगे चलता रहूँगा। तो एक मरतबा मामून ने सारे खुरासान में ऐलान करवा दिया कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम हमारे वली अहद हैं। अब जो कुछ मानने वाले थे, कुछ ना मानने वाले, जो मानने वाले थे वो शक में आ गए, कभी इमाम ने वली अहद ही कैसे कबूल कर ली। अब लोग मिलने के लिए आते, तो बहुत से लोग मिलने के लिए आए। एक मिसाल के तौर पे दो अफराद आए, एक ही बस्ती से उठे, गांव से उठे और आए खुरासान इमाम से मिलने के लिए। मर्व में आए, खुरासान पहुंचे मशहद के करीब। अब आए, दोनों ने आने के बाद सवाल किया, कहा कि भाई मौला, हम दोनों एक ही बस्ती से आए हैं, इतने दिन यहाँ पे रहेंगे, मिसाल के तौर पर 4-5 दिन रहेंगे, बताइए हमारी नमाज कसर है या तमाम? नमाज हमारी 2-2 रकत है जोहर असर ईशा की, या कि 4-4 रकत है? तो इमाम ने दोनों को देखने के बाद कहा, इसकी कसर है, तेरी तमाम है। मुझे से कहा कि तेरी तमाम है। देखिए, अगर सफर गस्बी हो ना, जायज सफर ना हो, तो नमाज तमाम होती है। अगर एक आदमी नियत करके जाए, मैं जा रहा हूँ दूसरे शहर जा रहा हूँ चोरी के लिए, अब नमाज का सर नहीं पड़ सकता क्योंकि गुनाह के लिए जा रहा है। सफर का जायज होना जरूरी है, अगर सफर जायज ना हो तो नमाज का सर नहीं पड़ सकता। पता नहीं तवज्जो है या नहीं है। सफर का मुबाह होना, जायज होना जरूरी है। तो इमाम ने कहा कि तेरी नमाज कसर है, इसकी तमाम। जिसे कहा ना कि नमाज तेरी तमाम है, उसे बहुत ज्यादा गुस्सा चढ़ा। उसने कहा कि हम दोनों साथ चले, साथ ही वापस चले जाएंगे, इसकी कसर क्यों है, मेरी तमाम क्यों है? कहा क्योंकि ये मुझसे मिलने आया है, जो मुझसे मिलने आया उसका सफर जायज है, तू मामून से मिलने आया है। नियत यही थी, मामून से मिलूंगा, इमाम रजा से भी मिल लूंगा। जो इमाम रजा से भी मिल लेगा वो कस्बी सफर पे आया है, उसका सफर जायज नहीं है। वो जाए और जाके अपनी नमाज तमाम करे और तौबा करे कि क्योंकि जालिम से मिलने आया है, ज़िमनन इमाम से मिल रहा है। जब नियत ये हो कि इमाम ही से मिलने जा रहा हो, तब इंसान का सफर मुबाह है। पता नहीं बात पहुंची है या नहीं पहुंची है। हमेशा नियतों को खालिस रखें। अज़ान के नाम एक मरतबा मुख्तलिफ लोग आने लगे इमाम के इम्तिहान के लिए, कोई सवाल करने आता इमाम मुसलसल। अब मामून बहस करने लगता है इमाम से बार बार, बताइए ये ऐसा क्यों है, शियों का अकीदा ये क्यों है, ये क्यों, वो मुख्तलिफ चीज़ें पूछता। तो इमाम अलैहिस्सलाम हर जगह जवाब देते। यहाँ तक कि शेख मुताहरी ने लिखा है कि मामून इतना काबिल हो गया था इमाम रजा से बहस कर करके, बातिल है लेकिन इमाम की सोबत में बैठा तो कुछ ना कुछ सीख जाएगा। पैगंबर की सोबत में बैठ के बहुत से लोग बाद में दावत करने लगे, बहुत बड़े बड़े दावे करने लगे, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, मैं पैगंबर के साथ साथ रहा करता था, खिलाफत मुझे मिलनी चाहिए, मुझे ये ओहदा मिलना चाहिए, मुझे वो ओहदा मिलना चाहिए। ये जाने के रामी बात करते, इंसान जो है ना कि अच्छी सोहबत में बैठने लगता है तो उसका दिमाग ख़राब होने लगता है, मैं बहुत पहुँचा हुआ हूँ। पता नहीं तवज्जो है या नहीं है। शैतान का भी यही आलम था, बस में फरिश्तों में बैठने लगा, मलाइका के बस में बैठने लगा, समझने लगा मैं बहुत ही काबिल हूँ ना। अच्छी सोहबत से अच्छा किरदार अपनाएं, बड़े बड़े दावे ना करने लगें। पता नहीं तवज्जो है या नहीं। मेरे को साथ कहा करते थे, बहुत से मैंने लोग ऐसे देखे तालिबे इल्म जो बड़े बड़े उरफा के साथ रहा करते थे ताकि जब वो मर जाएं तो मैं बड़े बड़े दावे करूं, उस आरिफ के साथ मैं रहा करता था ना। खबरदार, ये किरदार ना अपनाए। बड़े बड़े सहाबा ने भी यही किया, मैं पैगंबर के साथ रहा करता था, तुम्हें नहीं पता मैं तो मक्के में साथ था, मैं तो यहाँ साथ था, मैं खाने में साथ, दावत में साथ जाता था, मस्जिद में साथ होता था, नमाज पढ़ा करता था, मैं पढ़ता था, किसी पर एहसान करता था। तेरे अपने काम आएगा, तेरी अपनी कब्र में काम आएगा, आखरत में काम आएगा। किरदार का बुलंद होना बहुत जरूरी है। अजाने गिरामी, ये किरदार का इंसान के दावे करने से कुछ नहीं हुआ करता। बड़े बड़े दावे इंसान करता चला जाए कि मैं ऐसा हूं मैं वैसा हूं, करने से कुछ नहीं, इंसान खुद अपने किरदार से लोगों को समझाए। तो अब जनाबी इमाम रजा के बहुत से लोग करीब आने लगे, अब ये मामून भी बहस करने लगा। शेख मुर्तजा मुताहरी कहते हैं कि मामून जब बहस करता था ना, सारे उलमा से कहता, सब जमा हो जाओ, मुझसे बहस करो, मैं शिया हूँ और तुम मुझे हराओ। सारे बड़े बड़े अहले सुन्नत के उलमा को हरा देता था। तो उलमा कहते भाई, जो तू बादशाह है, तू तो आलिम भी नहीं है, तू हमें हरा कैसे देता? का सिर्फ 2 साल शियों के इमाम के साथ रहा था, सिर्फ 2 साल शियों के इमाम के साथ रहा, मैं इतना काबिल हो गया हूं कि सारे अहले सुन्नत उलमा को हरा देता हूं, जबकि मैं दिल से भी मानता नहीं था। जब दिल से नहीं मानता था, मैं इतना काबिल हो गया हूं, जो दिल से मानने वाले उनके तालिब इल्म हैं, उन्हें कैसे हराओगे? तैयारी करो ताकि तुम शियों को हरा सको। तो उनको तैयारी करवाता था, सबको हरा दिया करता था, इतना ज़हीन हो गया था, मक्कार। अब ज़हीन तो नहीं कहना चाहिए, ना ही काबिल कहने, मक्कार अय्यार, यानी जो इमाम को देखे मारफत हासिल न करे, सबक हासिल न करे, इमाम को ना माने, काबिलियत सब कुछ देखने के बावजूद बोझ रखे दिल में, आखिर में इमाम को जहर दे दे। ऐसे अफराद पर लानत हो कि जो दिल में बोझ और कीना रखते हो कि इमाम को देखते चले जा रहे हैं लेकिन फिर भी कोई असर नहीं ले रहे, किरदार को तब्दील नहीं कर रहे, ईमान नहीं लेके आ रहे। है तवज्जो?
आधा घंटा हुआ अभी तो अब एक मरतबा इमाम अलैहि सलाम की बहरहाल मकाम अजमत, जो भी इमाम अलैहि सलाम की बज़्म में आता वो कुछ ना कुछ सीखता जाता। दरबार में जितने रहने वाले इमाम के खादिम थे वो इमाम को सिर्फ देख देख के इमाम पे ईमान ले आए थे। मामून ने मुख्तलिफ तरीकों से चाह के शियों की निगाहों के अंदर इमाम अलैहि सलाम गिर जाए, लेकिन कुदरत को जिद है कि हक झुकने ना पाए, सच्चाई मिटने ना पाए। तो अल्लाह सुबहाना व ताला हमेशा हक को बुलंद रखता है, तो अब वो मुख्तलिफ अंदाज से कोशिश करता है कि किसी तरह से इमाम लोगों की नज़रों में गिर जाए। मुझे मनाजरा पेश करना है, वक्त गुजर रहा है, अगर चलेंगे तो मेरे साथ चलते रहिए। तो जाने की रामी उसने क्या किया, एक मरतबा कहत पड़ा हुआ था मशहद में, तो उसने सबको जमा किया और जो माहरीन मौसमियात थे, समझते हैं, जो एक्सपर्ट्स होते थे बताते थे बारिश होगी नहीं होगी, कहत है ड्राउट है, बारिश होगी नहीं होगी। सब ने कहा इस साल भी बारिश नहीं है, ये भी सूखे का साल, इस साल भी बारिश नहीं होगी। उसने कहा फिर इत्मीनान कर लो, कहा नहीं हम यकीन से कह रहे हैं, सब मुतमिन हो, कहा हाँ हम सब कह रहे हैं बारिश नहीं होगी। कहा बहुत ही अच्छा, अब इमाम रजा का इम्तिहान होगा, बारिश तो होने वाली है नहीं, बारिश नहीं होगी वो अपने शियों की नज़रों में गिर जाएंगे। जाओ हमारी तरफ से कह दो कि वो नमाज इस्तिस्का पढ़े, इस्तिस्का नमाज इस्का है, बारिश के लिए नमाज पढ़ी जाती है, दो रकत नमाज मुस्तहब है, बारिश मांगने के लिए दो रकत नमाज नमाज इस्तिस्का पढ़ी जाती है। ये आजकल के मौसमियात के माहिरों की तरह से नहीं थे कि मशीनों पर चलने वाले हों और फिर भी हिसाब किताब गलत करके बता दें, कहेंगे कल बारिश होगी और नहीं होती, और बाद कहते थे नहीं होगी और हो जाती है। मैंने कई मरतबा देखा कि बहुत बड़े बड़े एक्सपर्ट्स होते हैं, कई मरतबा क्योंकि मुझे ट्रैवलिंग ज़्यादा करनी होती है, मैंने कई मरतबा देखा प्रेडिक्शन जो है वो गलत, आम तौर से सही होती हैं लेकिन गलतियाँ भी कर जाती हैं। आजकल इतने एक्सपर्ट होने के बावजूद भी कह देते हैं लाइट रेन और अच्छी खासी हैवी रेन हो जाती है। खुद पर्सनल तजर्बा बता रहा हूँ, तो जो है मेरे साथ लोगों के, तो एक मरतबा उस ज़माने के जो थे माहरीन वो बहुत हाजिक थे, बहुत पहुँचे हुए थे, वो मशीनों पे नहीं चलते थे, वो हवा देखते थे, सूंघते थे, बता देते थे कौन सा परिंदा उड़ के गया है, जब सूंघते थे पता नहीं तवज्जो है या नहीं, चट्टानों पे निशान देखते थे, कहते थे फलां कबीले का यहाँ से काफिला गुजरा है, कभी चट्टानों पे हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा था, तुम में हम में ये फ़र्क है। खोजी, खोज लगाने वाले, फौजी नहीं, खोजी, खोज लगाने वाले, बड़े बड़े माहिर थे, बड़े हवा सिर्फ देखते सुनते आवाज़ बता देते, तो वो बहुत माहिर थे। उन्होंने कहा भाई यहाँ पे मौसम ऐसा है कि इस साल भी बारिश नहीं होगी। मामून ने कहा बहुत अच्छा, जाओ हमारे वली ऐसे कहो नमाज इस्तिस्का पढ़ें। इमाम रजा से कहा कि भाई आप नमाज इस्तिस्का पढ़ें। इमाम ने कहा नहीं आज नहीं पढ़ूंगा। कहा क्यों? कहा कि पैगंबर की और अमीर उलमोमिनीन की, मेरे जद रसूल खुदा और अमीर उलमोमिनीन की सीरत ये थी, तीन दिन रोज़ा रखते थे फिर नमाज इस्तिस्का पढ़ते थे, मैं भी कल से तीन दिन रोज़ा रखूंगा फिर नमाज इस्तिस्का पढ़ूंगा तीसरे रोज़े वाले दिन। मामून ने कहा तो बहुत अच्छा हो गया, जहाँ तक हो सकता है सब जगह ऐलान करवा दो, जो जो मानने वाला है एक ही दफ़ा में सब जगह पे ऐलान करवा दो ये नमाज़ पढ़ने वाले हैं। पूरे खुरासान में, पूरे उस प्रोविंस के अंदर ऐलान हो गया, बस्ती बस्ती करिया करिया ऐलान होने लगा इमाम रजा नमाज इस्तिस्का पढ़ेंगे। अब क्या हुआ, जो मानने वाले थे वो इसलिए आ गए कि इमाम पढ़ रहे हैं, जो नहीं मानने वाले थे वो इसलिए आ गए कि भाई ये पढ़ रहे हैं हम इनको ताने देंगे। पता नहीं बात पहुँच रही नहीं पहुँच रही, ये ताने देना कोई नई बात नहीं है, ये पुरानी आदतें हैं लोगों की। तो जाने की राम में वहाँ पे सब के सब तैयार हो गए, जो बेगाने थे वो इसलिए आ गए कि भाई इमाम इनकी शियों के इमाम पढ़ेंगे नमाज, बारिश तो होने वाली नहीं है। जो शिया थे कुछ लोग बेचारे के इमाम पढ़ रहे हैं अकीदत से, कुछ बेचारे इम्तिहान की गरज से, सब आ गए, सारा का सारा मशहद खुरासान जमा होने लगा। मामून अपने महल में बैठा बहुत खुश कि भाई बारिश तो होनी नहीं है। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम चले, इमाम ने अपने अमामे का बंद खोला, नालैन उतारे, अबा कबा को उल्टा, कहा खवातीन से कहो वो भी साथ चले, बच्चों से कहो वो भी चले, बूढ़े जानवर परिंदे सबको ले लो। जब हज़ारों का मजमा एक मरतबा मैदान में उतरा, इमाम ने एक मरतबा आवाज़ दी अल्लाह अकबर, जैसे कहा ना अल्लाह अकबर तो सदाएं आने लगी लब्बैक की, लब्बैक की सदाओं को सुना मजमा परेशान होने लगा, कहा ये कौन है, इनकी आवाज़ में ऐसी अजीब गरीब कैफियत है, जब ये ज़मीन पर कदम रखते हैं तो लगता है कि ज़मीन खुद बता रही है मैं कदमों के बोसे दे रही हूँ। इमाम अलैहिस्सलाम का चलना था, सारा मजमा मुतहय्यिर परेशान, सब के सब रो रहे हैं, इमाम की सिर्फ तकबीर को सुन के इमाम ने दो रकत नमाज इस्तिस्का पढ़ी। जैसे ही नमाज तमाम हुई तो देखा कि बादल आने लगे, मजमा उठ के दौड़ने लगा, इमाम ने कहा रुक जाओ ये बादल तुम्हारे लिए नहीं है, साथ वाली बस्ती के लिए है। पता नहीं तवज्जो है या नहीं है, कहिए तुम्हारे साथ वाली बस्ती के लिए, तुम रुक जाओ जब तक मैं नहीं कहूंगा तब तक बारिश नहीं होगी। एक मरतबा इमाम ने कहा मैं अपना तारुफ करवा दूं, मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा का बेटा हूं, मैं अली मुर्तज़ा का बेटा हूं, मैं फातिमा ज़हरा का बेटा हूं। इमाम ने अपना तारुफ करवाया, बताया मैं कौन हूं, और एक मरतबा हाथों को बुलंद किया, परवरदिगारा तुझे मेरी मज़लूमियत का वास्ता, इन लोगों पर बारिश बरसा दे। अब एक मरतबा बादल आने लगे, इमाम ने कहा ये जो बादल आ रहे हैं ये तुम्हारे बस्ती के लिए हैं, तुम जाओ अपने अपने शहर में वापस चले जाओ, ये बादल आएंगे। अब एक मरतबा बहुत तेज़ से गरज होने लगी और बादल कड़कने लगे और फौरन बरसने लगे। जब बरसने लगे तो फौरन मामून ने कहा भाई तुम सबने तो कहा था बारिश नहीं होने वाली, ये बारिश हो गई। तो उन सब माहरीन मौसमियात ने कहा हम खुदा की कसम खा के कहते हैं बारिश ने नहीं होना था, ये अली इब्न मूसा रज़ा की दुआ का असर है।
کہ بارش ہو رہی ہے، مامون نے فوراً کہا تم نے مجھے تو بتا دیا، لوگوں کو مت بتانا، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو ایمان نہیں لایا وہ بھی ایمان لے آئے، پتہ نہیں بات ہے یا نہیں ہے۔ اب ایک مرتبہ بہت پریشان ہوا کہ ایسی بارش کبھی ہم نے نہیں دیکھی، کہ اس طرح سے بارش ہو رہی ہے، امام رضا علیہ السلام تشریف لائے، اب جو نہیں مانتا تھا وہ بھی ماننے لگا۔ مامون اور زیادہ پریشان کہ بھائی یہ کیا ہے کہ جتنا میں کوشش کرتا ہوں کہ ان کا نام خراب ہو اتنا ہی ان کا نام بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اب آپ کو سمجھ میں آیا ایران میں اتنے شیعہ کیوں ہیں؟ یہ امام رضا کا صدقہ ہے۔ تو اس نے کہا تمام ادیان عالم، میں مناظرہ پیش کر رہا ہوں امام رضا صاحب کا، سنیں گے؟ کوشش کروں گا 10 منٹ میں مکمل کر دوں اگر ہو سکا، نہیں تو 5-10 منٹ زیادہ اگر ہوگا تو معذرت چاہوں گا۔ ادیان گرامی اس مرتبہ اس نے کہا تمام ادیان ہیں، جتنے دنیا کے بڑے بڑے ریلیجن ہیں اس زمانے میں، کہا تمام کے سب سے بڑے علماء کو دعوت دو ہماری طرف سے، وہ سب آ جائیں، اور آنے کے بعد امام سے بحث کریں، مباحثہ کریں، ڈیبیٹ کریں، ڈسکشن کریں، اور کسی طرح سے کوئی ایک انہیں ہرا دے بس ہمارا کام ہو جائے گا۔ میں تمام شیعوں کو پوری زندگی تانے دوں گا کہ دیکھو تم جس امام کو مانتے ہو وہ ڈیبیٹ میں ہار گئے۔ اب وہ اپنے طور پہ تیاری کر رہا تھا اور کہا کانوں کان خبر نہ ہونے دینا امام رضا علیہ السلام کو۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا ہم ایسے کوئی امام ہی نہیں مانتے جسے پتہ نہ ہو کہ دیوار کے پیچھے کیا ہے، ہم ایسے کوئی امام نہیں مانتے جسے چاولوں کے نیچے گوشت نظر نہ آ رہا ہو، نام نہ کہلائیے گا خدا رہا۔ تو اب بہت سے ایسے افراد کے جو کہتے تھے کہ بھائی مجھے خانہ کعبہ میں نظر آ جاتا ہے، میں یہاں پہ بیٹھا وہ دیکھ لیتا ہوں، ان کہا بھائی چاولوں کا تو نیچے گوشت نظر نہیں آتا، خانہ کعبہ تم دیکھ لیتے ہو یہاں پہ سے بیٹھے، تو پتہ نہیں اب یہ میں پہنچ گئی ہو تو پہنچ گئی ہو بات۔ تو عزیزان گرامی میں ایسے کو امام مانتے ہیں جو بتا سکتا ہے کہ کیا کیفیت ہے۔ مامون نے کہا بھائی تمام جتنے ادیان عالم ہیں ان کے سب سے بڑے علماء کو بلا لو۔ یہودیوں کے رأس الجالوت کو چیف ریبائی کو بلایا گیا، عیسائیوں کے کرسچنز کے اس کو فی اعظم کو جو آرچ بشپ تھا اس کو بلایا گیا، ہندوؤں کے ہربز کے جتنے بھی بدھ مت کے ماننے والے تھے، ستارہ پرست سے جو سٹار ورشپر سے جو فائر ورشپر سے جو زرتشت تھے، سب کے جتنے بڑے بڑے علماء تھے سب کو بلایا، کہا اکیلے مت آنا، کتابیں لانا، تیاری کر کے آنا، اپنے شاگردوں کو ساتھ لے کے آنا، بہت تیاری کر کے آؤ۔ اب لوگ کہنے لگے بھائی یہ سب آئے ہیں، یہ تو اپنی اپنی زبانوں میں بات کریں گے، مامون کے تو اور بھی اچھا ہے، انہیں سمجھ میں نہ آئے۔ جب وہ جواب نہیں دے پائیں گے یہی ہماری جو ہے وہ فتح ہو جائے گی۔ بہت خوش ہوا جب سب جمع ہو گئے مامون کے دربار میں، تو اس نے ایک آدمی سے کہا جاؤ جا کے ہمارے ولی عہد کو بلا لاؤ۔ اب وہ جو بلانے جا رہا تھا وہ امام کا شیعہ تھا، وہ دل سے شیعہ ہو چکا تھا لیکن تقیے میں تھا، بتاتا نہیں تھا کہ میں شیعہ ہوں، بہت گھبراتا ہوا پہنچا، کہا فرزند رسول آپ کو مامون نے بلایا۔ امام نے کہا بلایا مجھے ہے، گھبرایا ہوا تو ہے، کیا معاملہ ہے؟ کہا نہیں فرزند رسول وہاں وہ مناظرہ کرنے کے لیے تمام ادیان عالم کے علماء جمع ہو گئے۔ امام نے کہا اگر علماء جمع ہو گئے تو کیا تجھے اپنے امام کے علم پہ شک ہے؟ اپنے امام کے علم پہ شک ہے؟ اس نے کہا نہیں مولا آپ کے علم پہ شک نہیں ہے، لیکن یہ جو مناظرہ کرنے والے ہیں نا، یہ جو ڈیبیٹ کرنے والے ہوتے ہیں، یہ گھما پھرا کے سوال ایسے کرتے ہیں، سوال کچھ ہوتا جواب کچھ بنتا ہے۔ امام نے کہا سن، جب میں ہر عالم کو اسی کی کتاب سے اسی کی زبان میں جواب دوں گا تو چہرہ میرا نہیں مامون کا دیکھنے والا ہوگا۔ بات واضح ہو رہی ہے؟ سنیں گے مناظرہ یا مثالیں اگر کہیں تو؟ یہ صلوات مناظرہ سننے والی نہیں تھی، وعجل فرجا۔ تو ایک مرتبہ امام رضا علیہ السلام نے کہا کہ بھئی تو عراق کا رہنے والا ہے، ذرا بتا یہ معاملہ کیا ہے، تم کیا سمجھ رہے ہو، میرے شیعہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ مامون نے مناظرہ کیوں رکھوایا ہے؟ کہا مولا اگر میں سچ سچ بتاؤں تو برا تو نہیں منائیں گے۔ مولا نے کہا تجھے جان تو جانتا نہیں، ہمیں چاپلوسی پسند نہیں ہے، ہمیں خوش آمد پسند نہیں ہے، جو سچ ہے اسی کو پیش کر، میں جاننا چاہتا ہوں میرے شیعوں کا نظریہ کیا ہے۔ کہا مولا اس نے مناظرہ آپ کو نیچے دکھانے کے لیے رکھا۔ امام نے کہا الحمدللہ میرے شیعہ سب سمجھ رہے ہیں، یہ میرا دوست نہیں ہے، چاہنے والا نہیں ہے، یہ میرا دشمن ہے، میں چاہتا ہوں میرے شیعوں کو معرفت ہو کون میرا ماننے والا ہے، کون میرا دشمن ہے۔ پتہ نہیں بات واضح ہے یا نہیں ہے، کہاں بس میں یہی چاہتا ہوں کہ میرے شیعوں کو معرفت ہو کہ یہ میرا چاہنے والا نہیں ہے، اس نے ولی عہد اس لیے نہیں بنایا کہ یہ میرا چاہنے والا ہے، میرا ماننے والا ہے، بلکہ یہ تو مجھے گرانا چاہتا ہے لوگوں کی نظروں میں، اس لیے اس نے ولی عہد بنایا، یہ اپنی انڈورسمنٹ لینا چاہتا ہے مجھے ولی عہد بنا کے۔ امام نے کہا کہ ٹھیک ہے چلو ہم چلتے ہیں۔ امام نے ایک مرتبہ، میں اپنے الفاظ میں پیش کروں گا، امام کیسے چلے ہوں گے اگر سننا پسند فرمائے، میرا دل کہتا ہے امام نے ایک مرتبہ امامت کی قبا اوڑی ہوگی، ولایت کی ابالی، عصمت کا تاج رکھا، تولا کی تسبیح لی، تبرہ کا ڈنڈا لیا، پاؤں میں جوتے نالین زیب تن کیے، جب چلنے لگے تو زمین قدموں کے بوسے دے رہی تھی، آسمان سر پہ سایہ کر رہا تھا۔ وہاں مامون نے سارے دربار سے کہا خبردار کوئی ان کی تعظیم میں کھڑا نہ ہو،
ना कोई महल का दरवाजा खोले ना कोई पर्दा हटाए, ये खुद पर अपना दरवाजा खोल के पर्दा खोल के वापस आए। खबरदार, किसी ने बैठने के लिए कुर्सी दी, ये खड़े रहे, अच्छा इनका कॉन्फिडेंस खत्म हो जाएगा, इनके हौसले पस्त हो जाएंगे। एक मरतबा जैसे इमाम चले, एक आंधी चलने लगी, दरवाजे खुद ब खुद खुलने लगे, पर्दे सर पे साया करने लगे। वो मामून जो सबसे कह रहा था खबरदार कोई ताजीम में खड़ा ना हो, वो तख्त पे खड़ा हो गया। कहा फर्जंदे रसूल तशरीफ लाइए, ये आप ही का तख्त है, मेरे तो वडेरे भी कह गए अगर आप ना होते तो हम हलाक हो जाते। पता नहीं बात पहुंची है नहीं। एक मर्तबा सारा दरबार खड़ा हो गया, जैसे गिरेबान में किसी ने हाथ डाल के सारे मजमे को खड़ा कर दिया हो। इमाम तशरीफ लाए, कहा फर्जंदे रसूल यहां पर बैठेंगे। इमाम ने कहा खबरदार तेरे तख्त से जुल्म की बुआ आती है, मेरे लिए मिंबर लगवा दे, मैं मिंबर पे बैठूंगा। इमाम के लिए मिंबर लगवाया गया। जैसे इमाम मिंबर पे तशरीफ फरमा हुए, कहा कि फर्जंदे रसूल ये कुछ उलमा आए हैं सवालात करना चाह रहे थे। ये नहीं कहा मैंने दावत देके मनाजरे के लिए बुलाया, कैसे कैसे लोग थे। तो कहा इमाम से कह रहा है कि मैं ये कुछ लोग आ गए सवालात करने, आप जवाब दीजिएगा। इमाम ने कहा हाँ मैं पूरी तरह से तैयार हूँ। तो कहा भाई आप लोग सवालात शुरू कीजिए। तो मजमे ने कहा भाई हम तो बहुत ज़्यादा लोग हैं, इनसे कहें यही हम सब में से एक एक से एक एक सवाल कर लें। इमाम ने कहा चाहो तो तुम पहले सवाल करो, चाहो तो मैं पहले सवाल कर लेता हूँ। इमाम बहुत परेशान हुआ कि इतने कॉन्फिडेंट, इतने उलमा, इतने लोग, और ये अकेले आदमी सबसे मनाजरा करेंगे। कहते हैं तुम सवाल करना चाहो तो तुम पहले सवाल कर लो, चाहो तो मैं पहले सवाल कर लेता हूँ। अब सब ने कहा कि ठीक है आप सवाल शुरू कीजिए। इमाम ने कहा कि मैं ईसाइयों से शुरू करना चाहता हूँ। कहा बताओ तुम्हारा दीन की बुनियाद क्या है। कहा हम तसलीस के कायल हैं। तसलीस समझते हैं, ट्रिनिटी। तसलीस तो समझते हैं ना सब लोग, ट्रिनिटी, द फादर द सन द होली स्पिरिट, यानी गॉड यानी अल्लाह है, खुदा उसका बेटा हजरत ईसा, और हजरत ईसा बेटा है इब्नुल्लाह है, और रूह कुदस, ये उनका तसर्रुफ पूरे दीन की बुनियाद। तसलीस तो समझते हैं ना सब लोग। बहुत से ईसाई तसलीस में आज तक फंसे हैं, बहुत से मुसलमान तसलीस में फंसे हुए हैं। ट्रिनिटी का मसला बड़ा अजीब सा मसला है। तो अब ये ट्रिनिटी का मसला था उन लोगों का, वो ट्रिनिटी के मानने वाले थे, बहुत से मुसलमान भी ट्रिनिटी के मानने वाले हैं। तो अब जाने गिरामी वो सब के सब आए, और एक मरतबा इमाम के सामने खड़े थे सारे ईसाई। जब खड़े थे ना शागिर्दों के साथ, वो जो आठ बिशप था उनका, जो पोप था उस जमाने का, उसने इमाम को देखा। इमाम ने कहा कि हाँ मैं हजरत ईसा को मानता हूँ। इस मनाजरे का ये किताबु तौहीद में है, तर्जुमा मैंने किया, किताबु तौहीद छपी है, उसी में तर्जुमे में मौजूद है। तो इमाम ने एक मरतबा कहा, क्या कि ईसाई हो तुम्हारा अकीदा क्या है जनाब ईसा से मुतालिक। कहा हमारा अकीदा है वो इब्नुल्लाह है, अरबी में कहते हैं इब्नुल्लाह, हम कहते हैं, यानी ईसाइयों ने कहा कि हमारा अकीदा यह है वो सन ऑफ गॉड है, इब्नुल्लाह अल्लाह का बेटा है। कहा लेकिन नहीं, मैं उनको इब्नुल्लाह नहीं मानता, मैं अल्लाह का नबी और बंदा मानता हूँ, मैं बेटा नहीं मानता, अब्द मानता हूँ। वो कहते थे हम इब्न मानते हैं, इमाम ने कहा मैं अब्द मानता हूँ। तवज्जो हो, इमाम ने कहा मैं अब्द मानता हूँ, और इमाम ने कहा कि मैं उनको नबी मानता हूँ, हजरत ईसा को मानता हूँ, हजरत ईसा मासूम थे, लेकिन जनाब ईसा बस नमाज रोजे के चोर थे। जैसे आप खामोश हो गए ना, सारा मजमा बड़ा परेशान हुआ, इमाम ने क्या कह दिया ये। जैसे इमाम ने कहा ना नमाज रोजे के चोर थे, तो ईसाई आठ बिशप जो है वो चीखने लगा, कि किसने कहा मुसलमानों के आलिम है। जनाब ईसा के लिए पूरी जिंदगी किसी ने दिन में दस्तरखान नहीं बिछाया, रात में बिस्तर नहीं बिछाया, नहीं पहुंच सके, नहीं पहुंचा सका बात को। कि किसी ने दिन में दस्तरखान नहीं बिछाया, पूरी जिंदगी रोजे रखे, दस्तरखान कभी नहीं किसी ने बिछाया, हमेशा रोजा रखे थे, रात में किसी ने बिस्तर नहीं बिछाया, पूरी रात तहज्जुद से पूरी जिंदगी में रहे, पूरी जिंदगी हमेशा रात में तहज्जुद पढ़ते थे, दिन में रोजा रखते थे। जिसने पूरी जिंदगी तहज्जुद पढ़ी, रोजे रखे, एक दिन रोजे से नहीं खाली रहा, आपने उसे नमाज रोजे का चोर बना दिया। इमाम ने कहा अच्छा तो तुम मानते हो, तो तुम मानते हो वो नमाज रोजा करते थे। कहा इमाम ने कहा अच्छा ये बताइए नमाज रोजा क्या है। कहा इबादत है। इमाम ने कहा फिर सुन, जो इबादत करता है वो अब्द होता है, इब्न नहीं। द वन हु सर्व्स इज नॉट द सन ऑफ गॉड, इज सर्वेंट ऑफ गॉड। जो बंदगी करता है वो बंदा होता है, बेटा नहीं। इमाम ने कहा मैंने सवाल कर लिया तेरा सवाल। एक मरतबा खामोश हुए, कहने लगा आपने सवाल लाख छोड़ा ही कहाँ है, हमारे दीन की बुनियाद है तो हिला दी, हमारे दीन की बुनियाद यही है कि ईसा इब्नुल्लाह है, अल्लाह के बेटे हैं, जब आपने गलत साबित कर दिया मैं क्या सवाल करूँ, मेरे पास कोई सवाल नहीं है, आप किसी और से बात कर लीजिए। नामून ने एक मरतबा देखा कि ये क्या हो रहा, पहला ही मनाजरा इमाम ने ऐसा चीट किया है कि उसके पास जवाब ही नहीं है। कहा बहुत हो गया, हमारे वलीहद की तौहीन हो रही है, मैं जा रहा हूँ। जैसे उसने कहा कि वलीहद की तौहीन हो रही है, मैं जा रहा हूँ, इमाम ने मुस्कुरा के शियों को देखा, कहा मैंने कहा था ना चेहरा मेरा नहीं मामून का देखने वाला होगा, ये बर्दाश्त ही नहीं कर पाएगा जब मैं हर आलिम को उसी की जबान में जवाब दूं। तवज्जो तो है, दो तीन मिनट और बस, इससे ज्यादा नहीं पेश करूंगा, पूरा मनाजरा नहीं पेश कर सकता, चंद जुमले सुन लीजिए। इमाम ने फौरन उसके बाद यहूदियों का रुख किया। कहा यहूदियों ये बताओ कि तुम जनाबे मूसा तक सारे अंबिया को मानते हो, बाद वाले अंबिया को क्यों नहीं मानते। कहा क्योंकि बाद वाले अंबिया ने वैसे मौजजात नहीं दिखाए जैसे जनाबे मूसा ने मौजजात दिखाए।
इमाम ने कहा नहीं, ऐसी बात नहीं है, बाद वाले अंबिया ने तो बड़े बड़े मौजजात भी दिखाए। ईसा ने मुर्दों को जिंदा किया, जनाब मूसा के दो मौजजात हैं। क्या कुरान ने दो मौजजात जिक्र किए जनाब मूसा के? एक यद बैजा, जेब में हाथ डालते निकालते थे नूर निकलता था, दूसरा असा था, जमीन पर फेंकते तो अजदहा में तब्दील हो जाता। कहिए दो मौजजात यही मानते हो? यहूदियों ने कहा हाँ हम यही दो मौजजात मानते हैं। इमाम ने कहा देखो कुरान ने भी यही दो मौजजात जिक्र किए, लेकिन बाद वाले अंबिया के तो इससे बड़े बड़े मौजजात, जनाब ईसा मुर्दे को ठोकर मार के जिंदा करते, पैगंबर इस्लाम ने चांद के दो टुकड़े कर दिए थे, लेकिन ये मौजजात हमने खुद नहीं देखे, ये तो उनके मानने वालों ने बताए। उस यहूदी ने, चीफ रबाई ने कहा जो रसूल जालूत, इमाम ने कहा अच्छा तो जनाब मूसा के मौजजात तुमने खुद देखे? सुन रहे हैं? इमाम ने सवाल किया भाई जनाब मूसा के मौजजात तुमने खुद देखे? कहने खुद तो नहीं देखे लेकिन मुस्तनद किताबों में आए, ऑथेंटिक बुक्स में आए। इमाम ने कहा अच्छा तो अगर मुस्तनद किताबों से मैं बाद वाले अंबिया के मौजजात भी बता दूं तो मान लेगा? उसने कहा हाँ मुस्तनद किताबें, लेकिन आपके नजदीक नहीं, हमारे नजदीक मुस्तनद हो, तवज्जो हो, क्या आपके नजदीक नहीं, आप अपनी ऑथेंटिक बुक से दे तो मैं तो मानता नहीं किताबों का। इमाम ने कहा नहीं तेरी ही ऑथेंटिक बुक से हवाला दूंगा। कहा बता तुम्हारे नजदीक सबसे ऑथेंटिक बुक कौन सी है, सबसे मुस्तनद किताब कौन सी है? का तौरात हमारे नजदीक छोरा सबसे मुस्तनद है। इमाम ने कहा जरा मजमे को बता मेरी तौरात की तिलावत कैसी है, जरा किताब खोल। वो बहुत दूर खड़ा था, उसने तौरात खोली। इमाम ने हिब्रू जबान में इब्रानी जबान में तौरात की तिलावत शुरू की। जब आधा सफा इमाम ने पढ़ लिया उसने किताब को बंद किया, कहा कि आप वहां मिंबर पे बैठे हैं मैं यहां खड़ा हूं, ये आपको पता कैसे चला मैंने सफा कौन सा खोला? इमाम ने कहा अगर देख के बताऊं तो हुज्जत खुदा कैसा? कहा बगैर देखे बताता हूं तूने सफा कौन सा खोला? कहा यूहन्नास। इमाम ने कहा मजमे को बता मेरी हिब्रू कैसी है, तौरात की तिलावत कैसी है? कहा यूहन्नास है लोगों मैं गवाही देता हूं ये तौरात को मुझसे बेहतर जानते हैं, इन्हें हिफ्ज भी है और ये बेहतर जानते भी हैं, इनकी क़िराअत तिलावत मुझसे बेहतर है। ऐसा ना गिरामी। इमाम ने कहा जरा अब चैप्टर खोल, तुमने कहा कि तुम्हारी किताब से हवाला दूं। इमाम ने कहा जरा चैप्टर खोल, सूरा खोल, सूरा का नाम है हबकूक, आयत 11 से लेकर 19 तक देख, मैं तिलावत करके बताता हूँ, हवाला देता हूँ। जब मैं तर्जुमा कर रहा था ना तो आधी रात गुजर चुकी थी, आफ्टर मिडनाइट में बैठा हुआ था, रात को मेरी आदत है रात को ज्यादा फ्री टाइम होता है तो रात में तर्जुमा कर रहा हूँ, लिख रहा था तो मैं बहुत ज्यादा परेशान हुआ कि भाई कुरान गैर मुहर्रफ है, कुरान में तहरीफ नहीं हुई, कुरान रिमेन्स अनचेंज अनअल्टर्ड, लेकिन ये जो तौरात ज़बूर इंजील है वो तो तब्दील हो चुकी हैं, 1250 साल पहले इमाम का मनाजरा है। ऐसा तो नहीं है कि जो इमाम ने हवाला दिया हो वो तौरात में आज हो ही नहीं? आप तो ऐसे परेशान हो गए, मैं आपसे बहस कर रहा हूँ, मनाजरा आपसे नहीं है, ये हवाला मैं पेश कर रहा हूँ। इमाम अलैहिस्सलाम ने हवाला कौन सा दिया? अज़ीज़ाने गिरामी मैं उसी रात में फौरन gospel.com पे गया, मैंने जाके वो कई जबानों में, आप जाके देखेंगे ना कई जबानों में gospel.com में तौरात ज़बूर इंजील मौजूद है। मैंने gospel.com पे फौरन वो अरबी की इबारत को, अरबी फौरन खोली, अरबी की इबारत को टाइप किया, वो इमाम ने जो 1250 साल पहले हवाला दिया था वो आज भी मौजूद था। हम ऐसे इमाम के मानने वाले हैं जिनकी निगाहें देखती हैं जब तौरात को तब्दील कर दिया जाएगा, तहरीफ के बाद कौन सा हवाला बाकी रहेगा, कौन सा हवाला निकाल दिया जाएगा, वो हवाला जो आज तक ना निकाला गया हो इमाम ने वो हवाला पेश किया। औरों के इमाम और हैं, हमारे इमाम मासूम हैं। इमाम ने वो हवाला उस वक्त पेश किया। ऐसा नहीं कि हमें, जब मैं पढ़ रहा था लिख रहा था, मैंने आज यकीन मैंने आपके सामने पेश कर रहा हूँ, इमाम अलैहिस्सलाम ने हवाला दिया। इमाम ने कहा सुन वतजल्ला रब्बुका, मैं अरबी में भी पेश करूंगा, इमाम ने हिब्रू में कहा है लेकिन मैं इंग्लिश में तर्जुमा पेश करूंगा, उर्दू में भी तर्जुमा पेश कर दूं, सुनेंगे? वक्त तो तमाम हो गया, अगर चलेंगे तो 2-4 मिनट और चलें। अब आपका कल वर्किंग डे है, वो कह रहे हैं कोई बात नहीं, इन दोनों हजरात को पकड़ लीजिए जो आगे बैठे हुए हैं। तो आप ये सब के सब मैं बहस को मुकम्मल कर रहा हूँ, सारा मैं नाजरा नहीं पढ़ूंगा। एक मरतबा इमाम ने कहा जरा सूरह हबकूक को खोल, आयात 11 से लेकर 19 तक देख, मैं तेरे सामने तिलावत करता हूँ, जरा मजमे को बता तिलावत सही है और जो हवाला दे रहा हूँ वो मुस्तनद है या नहीं है। उसने एक मरतबा हबकूक को खोला, क्या किताब तो हमारी है? इमाम ने कहा वतजल्ला रब्बुका, और तुम्हारे रब ने, एंड योर लॉर्ड सेंट हिज मैनिफेस्टेशन, हिज मैनिफेस्टेशन वही को नाजिल किया, अला तूरे सेना ऑन माउंट सेनाए, कहा जरा बता तूरे सीना पे माउंट सेनाए पे किस पे वही नाजिल हुई थी? क्या वाजे सी बात है हर किताब में है, जनाब मूसा पे तूरे सीना पे वही नाजिल हुई। इमाम ने कहा जरा आगे चल, लिखा हुआ अला जबल साइर ऑन माउंट सायर, अंग्रेजी तर्जुमा था माउंट सायर, कहा अल्लाह कहता है कि और जबल साइर पे अल्लाह वही को नाजिल करेगा, जरा ये बता जबल साइर पे कौन से नबी पे वही नाजिल हुई? यहूदी रबाई ने, चीफ रबाई ने कहा मैं नहीं जानता। इमाम ने कहा किताब तो तुम्हारी है, क्या जहन में नहीं है इस वक्त किस नबी पे वही नाजिल हुई? इमाम ने फौरन ईसाइयों का रुख किया, कहा ईसाइयों
ذرا بتاؤ کیا تمہارا عقیدہ نہیں ہے کہ نبی عیسیٰ پہ جبل سعیر پہ وحی نازل ہوئی تھی؟ کہ آن ماؤنٹ سائر جناب عیسیٰ پہ ماؤنٹ سائر پہ جبل سعیر پہ وحی نازل ہوئی تھی؟ کہ ہاں ہمارا یہی عقیدہ ہے کہ جناب عیسیٰ پہ جبل سعیر پہ وحی نازل ہوئی تھی۔ کہ عیسائیوں تم کہتے ہو کہ تم مستند کتاب کا حوالہ مان لو گے، کتاب تمہاری، سورہ تمہارا، آیت تمہاری، حوالہ عیسیٰ کا۔ کہ میں نے تمہاری کتاب سے حوالہ دیا ہے۔ اب عیسائی وہ سارے کے سارے یہودی پریشان ہونے لگے، سارے ادیان پریشان کہ امام یہودیوں کیسے حوالہ۔ امام نے کہا آگے بڑھو، آیت نمبر 18-19 میں دیکھو، اور آخری نبی پہ وتجلی ربک علی جبل فاران اینڈ یور لارڈ ول سینڈ ہز مینیفیسٹیشن آن ماؤنٹ فارن۔ جبل فاران کا ترجمہ کیا تھا؟ ماؤنٹ فارن، انگریزی ترجمہ ہے ماؤنٹ فارن کا۔ جبل فاران پہ بتاؤ کس پہ وحی نازل ہوئی؟ پریشان کا نہیں، ہم نہیں جانتے۔ امام نے سارے مجمع کو مخاطب کر کے کہا، کہا جانتے ہو جبل فاران کون سے پہاڑی سلسلوں کا نام ہے؟ تو سب نے کہا مکے کے پہاڑی سلسلوں کو جبل فاران کہا جاتا ہے۔ کہ اسی جبل فاران میں غار ہے جسے غار حرا کہا جاتا ہے۔ وہ ہمارے نبی ہیں جنہوں نے کہا کہ غار حرا میں مجھ پہ وحی نازل ہوئی۔ کہ او یہودیوں کتاب تمہاری ہے، تذکرہ ہمارے نبی کا۔ ایک مرتبہ اس نے کتاب بند کی، کہا آپ کو ہماری کتاب میں کیسے معلوم کہ کہاں کہاں کون سے حوالے؟ ہماری کتاب اتنی آپ کو تفصیل سے کیسے بتائے؟ امام نے کہا ابھی رک مت، آگے بڑھ۔ لکھا ہے کہ جس طرح سے موسیٰ کے 12 وصی تھے، اس آخری نبی کے بھی 12 وصی ہوں گے۔ کہ یہ آپ کو سب کیسے بتائے؟ امام نے کہا ان 12 میں سے 8واں میں ہوں، جو معجزہ تو کہے گا میں دکھاؤں گا۔ اذان گرامی ایک مرتبہ سارے مجمع نے قرار کیا کہ اگر روئے زمین پہ کوئی حجت خدا ہے تو علی ابن موسیٰ رضا ہے۔ امام علیہ السلام نے تمام، وہ جو نہیں ماننے والے تھے وہ بھی ماننے لگے۔ میں آج تک جتنے یہودیوں عیسائیوں سے ملا ہوں، جب میں نے انہیں یہ حوالہ دیا ہے آج تک کوئی جواب کے ساتھ واپس نہیں آیا، کوئی جواب نہیں دے سکا۔ میں ایک مرتبہ ایک یہودی ربیع کے ساتھ بیٹھا تھا، میں نے کہا یہ حوالہ آپ کی کتاب کا ہے؟ تو کہنے لگے یو سیم ٹو نو آور بکس کوائٹ ویل۔ کہنے لگے آپ ہماری کتابیں کافی اچھے جانتے ہیں۔ میں نے کہا نہیں، یہ ہمارے امام نے بتایا۔ کہنے لگے کون آپ کے امام؟ میں نے کہا مشہد مقدس میں ہوتے ہیں، نام امام رضا علیہ السلام۔ عزیز جان گرامی ہمارے آئمہ ایسے ہیں کہ جو کتابوں کو ایسے دیکھتے ہیں، اگر علی کہے نا میں پیشانی سے سلح پڑھ لیتا ہوں، میدان جنگ میں صرف اسے مارتا ہوں جس کی پوری نسل میں کوئی میرا ماننے والا نہ ہو، اور اگر کوئی ایسا ہو کہ جس کی نسل میں بھی ماننے والا ہو میں اسے بھاگنے دیتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں نسل میں اس کی شیعہ آنے والا۔ عزیز جان گرامی ہم ایسے آئمہ کے ماننے والے ہیں، اپنے ایمان کو مضبوط کریں کہ ہم کن آئمہ کی اہل بیت کے ماننے والے۔ پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں ہے۔ میں جانے گرامی اب آخری جملوں کو پیش کر رہا ہوں، وقت گزر گیا ہے۔ امام رضا علیہ السلام کے جب مناظرے ہوئے تو مامون بہت زیادہ پریشان ہونے لگا، کبھی یہ تو جو نہیں مانتا تھا وہ بھی ماننے لگا ہے، یہ تو دوسرے ادیان تک بات چلی گئی ہے، دوسرے مکاتب فکر تک بات چلی گئی ہے۔ تو ایک دن اس نے باقاعدہ فیصلہ کیا کہا کہ میں ان کو زہر دے دوں گا تاکہ یہ راستے سے ہٹ جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو نہیں مانتا وہ بھی انہیں ماننے لگے۔ بہت تیزی سے تشیع پھیل رہا تھا، اسی لیے حجج الرضویہ کا ذکر کیا جاتا ہے، امام رضا کے مناظرے اور ان کے حجتیں۔ جو بھی 8ویں امام تک آتا ہے وہ 12 تک سب کو مانتا ہے، جتنے شیعوں میں فرقے بنے ہیں وہ 8ویں امام سے پہلے بنے، کیونکہ ان آئمہ علیہ السلام کے زمانے میں بادشاہ آئمہ کو بولنے نہیں دیتے تھے۔ 8ویں امام کو بھی اس لیے صرف بولنے دیتا تھا کہ تاکہ امام جتنے بولیں گے کہیں ایک مرتبہ ہار جائیں، لیکن اب امام علیہ السلام نے اپنے علم سے ہر انسان کو منوا لیا تھا کہ یہی امام ہے، اور پھر کہا کہ میں 8واں ہوں اور 12 تک سب کو ماننا۔ مامون نے اپنے بیٹے کا نام رکھ دیا مہدی، مہدی عباسی ہمارے علماء کہتے ہیں، میں بھی انگریزی میں پیش کر رہا تھا۔ اس نے اپنے بیٹے کا نام رکھا مہدی۔ کہا یاد ہے رسول خدا نے کہا تھا 12 میرے وصی ہوں گے، 12واں دنیا میں عدل انصاف قائم کرے گا، وہ حکومت قائم کرے گا۔ کہا یہ میرا بیٹا ہے مہدی، اس کا نام مہدی ہے اور یہ خلیفہ بنے گا میرے بعد۔ تو اکثر جو ہے وہ اس کو بلاتا، ڈانٹتا رہتا تھا، گالیاں دیتا رہتا، کبھی بھائیوں سے مار کھاتا، کبھی محلے میں پٹ کے آتا، کبھی ماں سے مار کھاتا۔ امام نے خود فرمایا، کہا دیکھو جس مہدی کے ہم ماننے والے ہیں اس کے دادا پردادا اس کی تعظیم میں کھڑے ہوتے ہیں۔ جب بھی وہ کہتا نا مہدی، امام فوراً کھڑے ہو جاتے، سر پہ ہاتھ رکھتے اور کہتے کہ اجل اللہ فرجا، خدا جلدی اسے بھیجے، وہ عدل انصاف قائم کرے، اور امام کہتے فدا ہو اب اس کے دادا باپ دادا اس پہ قربان ہو جائیں۔ امام کہتے کہ دیکھو جس مہدی کے ہم ماننے والے ہیں اس کے دادا بھی تعظیم میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ جس مہدی کو یہ مانتا ہے کبھی محلے سے مار کھا کے آتا ہے، کبھی کہاں سے عزیزان گرامی، کتنا فرق ہے۔ آئمہ نے یہ تمیز دنیا کے اندر پیدا کی ہے کہ یاد رکھو کہ ان میں اور ہمارے میں بہت زمین آسمان کا فرق ہے۔ پتہ نہیں بات پہنچی ہے نہیں پہنچی ہے، امام نے کس طرح سے مہدویت کو ثابت کیا۔ اتنا بہت بڑا فتنہ کھڑا ہونے والا تھا کہ وہ باقاعدہ لوگوں کے ذہنوں میں ڈال رہا تھا یہی وہ مہدی ہیں۔ امام نے ثابت کیا، کہا کہ نہیں، وہ مہدی جس کو ہم مانتے ہیں ان کا چہرہ بتائے گا یہ مہدی برحق ہے، ان کا وجود مقدس معجزہ ہوگا۔
امام رضا کی صرف دو روایت کو پیش کروں گا اور پھر مصائب کی طرف, بلکہ مصائب کا مقدمہ سمجھ لیں. سفر بھی ختم ہو گیا, کبھی آپ انتظار کر رہے ہوں گے اس سال کا محرم آئے گا اور محرم ختم بھی ہو گیا. پوری دنیا میں محرم آتا ہے, محرم چلا جاتا ہے, لیکن برصغیر میں امام حسین تشریف لاتے ہیں, امام حسین تشریف لے جاتے ہیں. ہمارے کلچر کے اندر لوگ محسوس کرتے ہیں کہ نہیں, امام حسین ہمارے زندگیوں میں آ گئے. اعزائے گرامی, بڑے تقدس کو باقی رکھیے, اس تقدس کو پامال نہ ہونے دیں. ابھی آپ انتظار کر رہے تھے, آج سفر بھی آ گیا, سفر کی آخری بھی ہو گئی, سفر بھی ختم ہو گیا, ربیع الاول شروع ہو گیا. دو مہینے لوگ غم کرتے ہیں, لیکن آپ پھر بھی دو مہینے بعد سوگ توڑ دیتے ہیں نا, سوا دو مہینے بعد سوگ ختم ہو جاتا ہے. لیکن امام سجاد کا سوگ ختم نہیں ہوا, پوری زندگی مولا گریا کرتے رہے. جناب زینب کبریٰ کا سوگ ختم نہیں ہوا, مولا سجاد پوری زندگی گریا کرتے رہے. ہم سے تقاضا نہیں کیا انہوں نے, ہم سے نہیں کہا کہ تم اتنا غم منانا. وہ جانتے ہیں کوئی اتنا غم منا ہی نہیں سکتا. امام سجاد سے کسی نے کہا کہ مولا میرے بھائی کی شادی ہے, تشریف لائیے. مولا نے کہا کربلا کے واقعے کے بعد ہم نے شادیوں میں جانا بند کر دیا. میں صرف نے کہا کہ تقریب میں آؤں گا, میں پوری شادی میں نہیں آتا. کہا مولا میری بڑی حسرت تھی, میری منت ہے کہ آپ میرے بھائی کی شادی میں آئیں. امام علیہ السلام نے کہا, کہا کہ جو بھی ہو جیسے بھی ہو میں شادی میں نہیں آ سکتا. کہا مولا کچھ دیر کے لیے آ جائیے. مولا نے کہا ایک شرط پہ آؤں گا, اگر کچھ دیر کے لیے اپنے بھائی کی شادی میں میرے بابا کی مجلس رکھ لو, اگر مجلس ہو جائے میرے بابا کی, میرے بھائی علی اکبر کی شہادت پڑھی جائے تو میں ضرور آ جاؤں گا. میں مجلس کی نیت سے آؤں گا, شادی میں شریک ہو جاؤں گا. کہا مولا ٹھیک ہے, میں مجلس رکھ لوں گا. جب مجلس ہونے لگی نا تو امام نے آواز دی, کہا کچھ دیر کے لیے چراغ بجھا دینا. کہا جب چراغ بجھا دیں. کہا مولا کیوں چراغ بجھا دیں؟ کہا کوئی رونے میں شرم نہ کرے, حیا نہ کرے, لوگ کھل کے رو سکیں. جب چراغ دوبارہ جلائے نا تو دیکھا کہ امام رضا موجود نہیں ہے. کہا مولا کہاں چلے گئے؟ امام سجاد علیہ السلام موجود نہیں ہے. کوئی آیا باہر دیکھا, امام دروازے پہ کھڑے ہیں. کہا مولا یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ کہا سب کو خدا حافظ کہنا چاہتا ہوں, لوگوں کو الوداع کہنا چاہتا ہوں. کہا مولا یہاں پہ کیوں؟ کہا اب تک یہ تیرے مہمان تھے, اب میرے مہمان ہیں, میرے بابا کی مجلس میں آئے ہیں, یہ اب میرے مہمان ہیں, میں انہیں خود خدا حافظ کہوں گا. بس بھائی میں اور آپ مجلس کا اہتمام کرتے ہیں, مجلس دو چار گھنٹے ہوئی ختم ہو گئی, امام سجاد علیہ السلام نے کتنا اہتمام کیا ہے. آٹھویں امام بیٹھے گریا کر رہے تھے. میں سب کے جملے پیش کر رہا ہوں جلدی جلدی, دو دو ایک ایک دو دو جملے ہر امام سے متعلق. چھٹے امام علیہ السلام سے متعلق ملتا ہے کہ جب چھٹے امام کے گھر پہ کوئی آیا نا تو دیکھا کہ مولا بہت زیادہ گریا کر رہے ہیں. کہا مولا کیا بات ہے؟ کہا آج عاشورے کا دن ہے. ایک مرتبہ امام علیہ السلام نے کہا, کہا کہ تم نے کوئی مرثیہ کہا ہے, کوئی شعر کہا میرے جد حسین کی شہادت پہ؟ کہا ہاں مولا میں نے شعر کہے. کہا ذرا سناؤ. جب وہ سنانے لگا امام نے کہا رک جا بھی نہ پڑھ. امام نے خادم سے کہا ذرا پردے کا اہتمام کر دے, میری ماں سے, میری بہنوں سے, میری بیٹیوں سے, میری زوجہ سے کہہ دے مجلس ہونے والی ہے, وہ بھی آ جائیں. جیسے پردہ کھینچا نا کہ ایک مرتبہ امام کی جو گھر میں خادم تھا اس نے جا کے آواز دی کسی خادمہ سے, کہا کہ امام کی طرف سے حکم آیا, امام کی والدہ حضرت ام فروہ کو بتا دو مجلس حسین ہونے والی ہے. جیسے پردہ کھینچا امام کی والدہ آ کے بیٹھ گئیں, امام کی بہنیں آئیں, امام کی بیٹیاں بھی آ گئیں, امام کی زوجہ بھی آ گئیں, سب آ کے بیٹھ گئے. وہ جو شاعر تھا نا وہ امام کی والدہ کے خاندان سے تھا, حضرت ام فروہ کے خاندان سے تھا. ایک مرتبہ اس نے اشعار پڑھنا شروع کیے تو آواز آنے لگی, امام کی والدہ بلند آواز سے رونے لگیں. جب امام کی والدہ کے رونے کی آواز آئی نا تو ایک مرتبہ اس شاعر نے جناب ام فروہ سے کہا کہ اے ام فروہ اگر آپ زیادہ روئیں گی تو آپ کا بیٹا آ کے آپ کو دلاسہ دے گا. وہ کیونکہ امام کی والدہ کے خاندان سے تھا, بھانجا تھا ظاہراً, تو اس نے کہا اے بی بی ام فروہ اگر آپ زیادہ روئیں گی نا تو آپ کا بیٹا امام صادق آپ کو آ کے دلاسہ دے گا, گلے سے لگائے گا, آپ کے آنسوؤں کو صاف کرے گا, اگر آپ بے ہوش ہو کے گر گئیں تو پانی پلائے گا. لیکن ام فروہ جب آپ کی پھپھیاں روتی تھیں انہیں شمر تازیانے مارتا تھا, انہیں پانی نہیں دیا جاتا تھا. ایک مرتبہ امام نے کہا الباب الباب دروازہ بند کر دو. سارے مدینے والے دروازے پہ آ کے جمع ہو گئے تھے. امام نے کہا دروازہ بند کر دو. کسی نے پوچھا مولا دروازہ کیوں بند کر دے؟ کہا میرا بیٹا بے ہوش ہو کے گر گیا ہے, میرے جد حسین کی مجلس میں میرا بیٹا موسیٰ کاظم بے ہوش ہو کے گر گیا ہے. دیکھا تو امام نے نام نہیں لیا, امام نے کہا میرا بیٹا بے ہوش ہو کے گر گیا. دیکھا تو امام کے صاحبزادے امام موسیٰ کاظم بے ہوش تھے. کہا کیا بات ہے؟ کہ میں اپنے جد کے مصائب کو برداشت نہیں کر پاتا. بس بھائی جب آپ روتے ہیں تو کوئی پابندی تو نہیں نا آپ کے رونے پہ, آپ کو کوئی روکتا تو نہیں ہے کہ مت گریا کیجئے گا؟ امام
इमाम रज़ा के चंद जुमले पेश करूँगा। इमाम रज़ा भी बैठे थे, एक मरतबा रैयान इब्ने शबीब इमाम के सहाबी हैं आए, क्या पूछा मौला क्या बात है, इतने अफसरदा क्यों है, आंखों में इतने आंसू क्यों है मौला, आपकी पूरी रीश मुबारक तर हो गई है। इमाम ने कहा इब्ने शबीब है, शबीब के बेटे, तुम्हें नहीं पता आज आशूरे का दिन है। क्या मौला हुकूमत ऐलान नहीं करती है, कोई गम का ऐलान नहीं होता। का नहीं आज आशूरे का दिन है। क्या मौला ज़रा अपने जद के कोई मसाइब तो सुनाएं। इमाम ने कहा इन्ना हो वो बेहा कल कब, उनको ऐसे ज़िबह किया गया जैसे एक गोजफन को ज़िबह किया जाता है, जैसे एक भेड़ को ज़िबह किया जाता है। ये रिवायत बड़ी मुस्तनद रिवायत है, इसमें कोई भी शक नहीं कि इमाम ने फरमाया है। उलमा ने बड़ी बहस की, इमाम ने क्यों कहा ऐसे ज़िबह किया जैसे गोजफन को ज़िबह करते हैं। आपने देखा एक भेड़ को जब ज़िबह करने लगते हैं तो उसके हाथ पांव बांध दिए जाते हैं, इमाम हुसैन के हाथ पांव बांधे नहीं गए थे, फिर इमाम ने क्यों शबी दी है। भाई देखें जब रसूल खुदा ने कहा ना अली असदुल्लाह है, अली शेर खुदा है, तो वजह शबाहत जो है वो शुजात है। यहाँ पे भेड़ से क्यों तशबी दी है, इस पर बड़ी बहस है। क्या जैसे भेड़ को ज़िबह किया जाता है वैसे ज़िबह किया गया इमाम हुसैन को। भाई इमाम हुसैन के हाथ पाँव बांधे नहीं गए थे, क्यों इमाम रज़ा ने तशबी दी। जब भेड़ को ज़िबह किया जाता है ना तो उसे पहले पानी पिला दिया जाता है, इमाम हुसैन को पानी नहीं पिलाया गया था, फिर क्यों कहा इमाम रज़ा ने जैसे एक भेड़ को ज़िबह किया जाता है। कहते जब एक भेड़ को ज़िबह करने लगते हैं ना तो उसे दूसरी भेड़ों से छुपा दिया जाता है, छुपा के ज़िबह किया जाता है। इमाम हुसैन को छुपा के ज़िबह नहीं किया गया था, बहन 70 कदम के फासले पे खड़ी देख रही थी, फिर क्यों कहा इमाम रज़ा ने ऐसे जैसे एक गोसफन को ज़िबह किया जाता है, मौला क्यों कहा। तो उलमा कहते हैं बस एक ही वजह है जो इमाम रज़ा ने कही, जब कोई एक भेड़ को ज़िबह करने लगता है ना तो कोई रोकने वाला नहीं होता, कोई नहीं कहता मत मारो इस भेड़ को, मत ज़िबह करो, अरे तुम भेड़ को ज़िबह क्यों कर रहे हो, कोई नहीं कहता भेड़ को ज़िबह मत करो। इमाम रज़ा कहते हैं जैसे एक भेड़ को ज़िबह किया जाता है हमारे जद को ऐसे ज़िबह किया, कोई रोकने वाला नहीं था, मत मारो हुसैन को, ये ज़हरा का लाल है, ये नवासा रसूल है। बस एक बहन खड़ी थी जनाबे ज़ैनब, बार बार दामन फैला के कहती थी अमा फीकुम मुस्लिम, क्या तुम्हारे दरमियान कोई मुसलमान नहीं, ये तुम्हारे नबी का नवासा है, मेरी माँ ने चक्कियां पीस के पाला था, मत मारो हुसैन को। अजरकुम अल्लाह, इमाम रज़ा अलैहि सलाम फरमाते हैं मुझे अपने जद का बहुत ज्यादा गम है, मेरी फुप्पियां खड़ी देख रही थी। मैं एक सवाल करूं अपनी माओ बहनों से, अगर आपके सामने आपके बच्चे को कोई तमाचा भी मार दे आपसे बर्दाश्त नहीं होगा। जनाबे ज़ैनब की आंखों के सामने एक मर्तबा शिमर ने हाथ में खंजर लिया, जब सर से अमामा उतारा जनाबे ज़ैनब ने कहा भैया, इमाम हुसैन ने कहा या ज़ैनब इरजे इलल फुस्ता, ज़ैनब खेमे में वापस चली जाओ आपसे बर्दाश्त नहीं होगा। लेकिन जनाबे ज़ैनब ने रुख नहीं फेरा, जब उसने खंजर चलाया इमाम हुसैन ने कहा ओ शिमर मुझे मत मार, मैं तेरे नबी का नवासा हूँ, मैं ज़हरा का लाल हूँ, मैं अली का बेटा हूँ। उसने एक मर्तबा सीधा किया फिर सामने से गला काटा। इमाम ज़माना कहते मेरा सलाम हो मेरे जद हुसैन पे, शिमरो जाले सुना ला सदरे, जब शिमर सीने पे सवार था आखिदुन बिलहियते, उनकी दाढ़ी को पकड़ रखा था। मैं तमाम कर देता। इमाम रज़ा अलैहि सलाम का आखिरी वक्त था। भाई तारीख ने लिखा तीन ऐसी बहनें हैं जो भाइयों के साथ गई हैं, पहली जनाबे कुलसूम है जो जनाबे मूसा के साथ गई, दूसरी जनाबे ज़ैनब जो इमाम हुसैन के साथ गई, तीसरी बहन जनाबे मासूमा कुम जो इमाम रज़ा के साथ गई। जब जनाबे मासूमा कुम पहुंची ना तो एक मर्तबा किसी से सुना कि कोई बीवी बार बार कहती हाय इमाम रज़ा मारे गए, हाय इमाम रज़ा मारे गए। बीबी ने फौरन कनीसे का जरा बुला के तो लाए से कि किस इमाम रज़ा को याद कर रही है। एक मर्तबा जनाबे मासूमा ने पूछा तू बार बार क्यों कहती है हाय इमाम रज़ा मारे गए। कहा बीबी आप कैसी शिया हैं, आपको नहीं पता शियों के आठवें इमाम को जहर दे दिया गया। जनाबे मासूमा रोने लगी कहा हाय मेरा भाई मारा गया, मुझे परदेश में पता न चलता।
किसी बीबी को परदेश में ना खबर मिले भाई मारा गया, लेकिन मैं हाथ जोड़ के कहूंगा ओ बीबी मासूमा आप कुम्म में थी भाई मशहद में, लेकिन जनाबे ज़ैनब देख रही थी। अला लअनतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिमीन وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ मैंने तमाम कर दिया। जब जनाबे ज़ैनब मदीने वापस आई ना तो रवायत के अल्फाज हैं बीबी सबसे पहले अपने नाना के रोज़े पे गई। हाथों को बुलंद कीजिएगा, मुख्तसर से दुआ करवाऊँगा। हाथों को बुलंद करके मेरी तरफ अगर देख सके तो देखिएगा, मैं आप लोगों को नहीं देख पाता इस वक्त, लेकिन अगर आप देख सके तो देखिएगा। जब जनाबे ज़ैनब आई ना नाना के रोज़े पे, बीबी ने बुलंद आवाज़ से रो के कहा नाना, दोनों हाथ दरवाजे पे रखे रोज़े रसूल के, बुलंद आवाज़ से कहा या जद्दा इन्नी नाइयतुन इलैका बिवलदिकल हुसैन, नाना मैं आपके नवासे हुसैन की सुनानी लेके आई। नाना मैं 70 कदम के फासले पे खड़ी देख रही थी। नाना जब शिमर ने खंजर चलाया मैं 70 कदम के फासले पे थी। रिवायत के अल्फाज हैं कि मदीने वाले इतनी बुलंद आवाज से रो रहे थे कि जनाबे ज़ैनब की आवाज नहीं आ रही थी, बीबी की आवाज दब गई थी। लोग चीखे मार मार के रोने लगे, अरे हुसैन को इस तरह से मारा गया, सारा मदीना रो रहा था, बीबी की आवाज दब गई, बीबी खामोश हो गई। जब सब खामोश हुए ना तो बीबी ने एक जुमला कहा, कहा नाना अगर ना महरमों का मजमा ना होता मैं अपनी कलाइयों से चादर हटाती, नाना मैं अपने बाजुओं के निशान दिखाती, नाना मैं आपको बताती आपकी उम्मत ने मुझे कितने ताजियाने मारे। बस भाई सारा मदीना रोने लगा, बीबी आपको ताजियाने मारे गए अली की बेटियों को। अजरकुमल्ला। बस भाई बीबी ने एक मरतबा कहा इमाम सज्जाद से, बेटा सज्जाद मुझे कुछ देर के लिए माँ की कब्र पे ले चलो। सिर्फ इमाम मासूम जानते हैं जनाब सैयदा की कब्र कहाँ है, दूसरों को जाने की इजाज़त नहीं। इमाम सज्जाद ने कहा बाकी सब लोग घर चले जाएं, मैं अपनी फुप्पी को कुछ देर के लिए अपनी दादी की कब्र पे ले जाऊँ। जब लेके आए ना, कहा फुप्पी अम्मा ये मेरी दादी का रोज़ा है। जनाब ज़ैनब ने एक मरतबा सामान खोला, जनाब सैयद शहदा का कुर्ता निकाला और जनाब सैयदा की कब्र पे बिछा दिया। कब्र पे बिछा के एक जुमला कहा, अम्मा ये आपके हुसैन का कुर्ता है। एक मरतबा कब्र पे जलजला सा आने लगा, महसूस होता था जैसे कब्र में कोई तड़प रहा है। जनाब ज़ैनब ने रोके कहा, अम्मा बर्दाश्त नहीं हुआ आपसे, अम्मा आपने कुर्ता देखा है, मैंने लाशा पामाल होते देखा है। उलमा कहते हैं कि एक खातून अपने बाप से अपनी मुसीबत छुपा सकती है, अपने मसाइब को अपने बेटों से छुपा सकती है, भाइयों से छुपा लेगी, लेकिन जब एक खातून अपनी माँ से मिलती है ना तो छुपा नहीं पाती। जैसे ही जनाबे ज़ैनब आई ना माँ के रोज़े पे तड़पने लगी, कहा अम्मा अम्मा मैं 70 कदम के फासले पे खड़ी थी, अम्मा जब शिमर ने हुसैन के बालों में हाथ डाला। बीबी बहुत तड़पी, बहुत रोई। इमाम सज्जाद ने फुप्पी का बाजू थामा, आखिरी मजलिस है ना इसलिए मैं पढ़ रहा हूँ, अब अगर बर्दाश्त कर पाए आप मैं बड़े सख्त जुमले कहने वाला हूँ आगे, अगर देख सके तो देखिएगा। इमाम सज्जाद ने फुप्पी का बाजू थामा, का फुप्पी अम्मा बस कीजिए, उठाया का घर चलें। कहाँ लेके आए? अपने घर ले आए, इमाम हुसैन के घर लेके आए। जब घर ले आए ना तो जनाब ज़ैनब ने हर बीबी से पुरसा लिया, सबको पुरसा दिया, बताया क्या कुछ हुआ। बस एक मरतबा जनाब अब्दुल्ला इब्न जाफर तैयार ने बुला भेजा, कहा सैयद सज्जाद अपनी फुप्पी से कहो घर वापस आ जाए। आपको पता है जब जनाब ज़ैनब के सामने लाशें लाए गए थे, जनाब ओनो मोहम्मद के बीबी नहीं रोई थी, बीबी ने आंखें बंद कर ली थी। जब शाम में शहदा के सर वापस आए ना, बीबी ने दोबारा आंखें बंद कर लीं। जब जनाब फिज़ा ने कहा ना बीबी ये बेटों से विदा कर लें, कहा फिज़ा मैं अली की बेटी हूँ, सदका दे के वापस नहीं ले थी, मैंने हुसैन का सदका दे दिए। ये जनाब ज़ैनब ने बहन की हैसियत से नहीं किया,
امام وقت کے لیے اولاد کو قربان کیا تاکہ تاریخ میں کبھی بھی امام پہ وقت آئے ہر ماں اپنی اولاد کو قربان کرنے لے تیار ہو۔ ایک مرتبہ بی بی نے شام میں بیٹوں کے لیے سروں کو دیکھا، آنکھیں بند کر لیں، چہلوں پہ دوبارہ کربلا واپس آئیں، ہر قبر پہ گئیں، بیٹوں کی قبروں پہ نہیں گئیں۔ جب بیٹوں کی قبروں کے پاس سے گزری نا تو آنکھیں بند کر کے کہا اون محمد الوداع، اون محمد خدا حافظ، اون محمد ماں جا رہی ہے۔ بی بی ایک مرتبہ مدینے واپس آئیں، نانا کے روزے پہ گئیں، بیٹوں کا کوئی تذکرہ نہیں کیا، ماں کی قبر پہ گئیں لیکن کہیں پہ بھی بیٹوں کا شکوہ نہیں کیا، بھائی کے گھر گئیں بیٹوں کا ذکر نہیں کیا، لیکن آخر ماں تھیں، کب تک برداشت کرتی؟ جیسے جناب عبداللہ نے بلایا نا کہ گھر واپس آ جائیں، بی بی نے سر پہ برقع رکھا، جب چلنے لگی بی بی کا دل تڑپنے لگا، کلیجہ منہ کو آنے لگا، بی بی کے پاؤں لرزنے لگے۔ ایک مرتبہ تڑپ تو ہی گھر پہنچی، جیسے ہی گھر میں آئیں صحن میں دو جانمازیں بچھی دیکھیں، جانمازیں اٹھا کے سینے سے لگائیں اور تڑپ کے رونے لگی کہ اون محمد میرا اس گھر میں دل نہیں لگتا، مجھے کوئی لے جائے، میں جینا نہیں چاہتی۔ بی بی بہت تڑپی، ابھی گریہ کر رہی تھی زمین پہ بیٹھی، جناب عبداللہ ابن جعفر تیار گھر میں آ گئے، لیکن بی بی کو پہچان نہیں سکے، نہ جانے کیا بیت گئی جناب زینب پہ، جناب عبداللہ نے پہچانا نہیں یہ زینب ہے۔ ایک مرتبہ جناب زینب کو دیکھا، کہا بی بی کیا بات ہے، آپ کیوں آئی ہیں ہمارے گھر میں، میری زوجہ گھر نہیں ہے، چلی جائیے۔ جناب زینب نے دونوں ہاتھ سر پہ رکھے، ایک مرتبہ بلند آواز سے روکے کہا عبداللہ پہچانا نہیں، عبداللہ میں زینب ہوں، ہم لٹ گئے، برباد ہو گئے، عبداللہ اون محمد مارے گئے۔ نہ جانے جناب عبداللہ نے کیا دیکھا، زمین پہ گر گئے، بوڑھے بھی تھے، بیمار بھی تھے۔ ایک مرتبہ ہمت کر کے پھر اٹھے، جب دوسری مرتبہ زمین پہ گرے نا، جناب زینب سرحانہ گیا، پوچھا عبداللہ کیا بات ہے، بیٹوں کی شہادت برداشت نہیں ہو رہی؟ جناب عبداللہ نے دیکھا جناب زینب کے ہاتھ ابھی بھی سر پہ ہیں، جناب عبداللہ نے کہا زینب وہ دونوں حسین پہ قربان، میں ہوتا میں بھی قربان ہو جاتا، مجھے بیٹوں پہ صبر آ گیا، لیکن زینب میرے ایک سوال کا جواب دیجئے۔ جناب زینب نے کہا عبداللہ کیا سوال ہے؟ کہا زینب یہ کلائیوں پہ نشان کیسے؟ ایک مرتبہ جناب زینب نے کہا عبداللہ ہاتھوں میں رسیاں، کوفہ و شام کے بازار، شرابی کا دربار، مجمع عام، علی کی بیٹیاں، ہاتھوں میں پتھر، باغیوں کے نعرے۔ پروردگارا چادر جناب زینب کا واسطہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما۔ بس بھئی دعا نہیں کرا پاؤں گا، اب نہ مجھ میں پڑھنے کی طاقت ہے، نہ آپ میں سننے کی طاقت ہے۔ بس بے باپ میں سننے کی طاقت نہیں، میں ایک صرف سوال کروں آپ سے، آپ نے کبھی اپنے کسی قریبی رشتہ دار کو ایک یا دو سال بعد دیکھنے کے بعد پہچاننے سے انکار کیا کبھی؟ قریبی رشتہ دار ہو پہچان نہ سکے ہوں، جناب عبداللہ پہچان نہیں سکے۔ امام سجاد فرماتے جتنی بیویاں کربلا گئی تھیں نا، جب واپس آئیں تو پہچانی نہیں جاتی تھی۔ پوچھا مولا کیوں نہیں پہچانی جاتی تھی؟ کہ بال سفید ہو گئے تھے، کہ کمر ٹوٹ گئی تھی، ہر بیوی بیمار رہتی تھی۔ جب پوچھا امام سجاد سے جناب محمد حنفیہ نے کہ آپ کون ہیں، مجھے بار بار چچا کیوں کہتے ہیں؟ کہا چچا کیا آپ نے مجھے نہیں پہچانا؟ کہا نہیں میں نے آپ کو نہیں پہچانا، آپ کون ہیں؟ کہا چچا میں سید سجاد ہوں۔ جناب محمد حنفیہ نے کہا سجاد آپ 24 برس کے جوان ہیں، یہ آپ کی داڑھی سفید کیسے ہو گئی؟ کہا چچا شرابی کے دربار میں علی کی بیٹیاں کھڑی رہیں ماتم حسین، یا حسین